ओके सो वी आर स्टार्टिंग इन जस्ट 1 मिनट। प्रज्ञा, एम आई ऑडिबल? ओके सो लेट मी कनेक्ट विद यस्टरडेज लेक्चर। वी मेड सी एफ ए, राइट? एंड वी हैव डिस्कस सर्टेन कॉन्सेप्ट्स, सम कॉन्सेप्ट्स आर रिमेनिंग, सो वी विल बी डूइंग दैट। सो जस्ट अ मोमेंट, लेट मी शेयर। ओके सो वी आर स्टार्टिंग द सेशन। ओके सो जस्ट टू रिकनेक्ट विद द यस्टरडेज लेक्चर, राइट? वी हैव डिस्कस अप टू दिस पॉइंट दैट वाज रिलेटेड टू पार्सिमनी फिट इंडेक्स। इज दैट ओके? राइट? Just so there are some points that are related. So let us discuss that first. Then I will be running the second thing. As far as concept is concerned, we have already done the measurement model, right? Today we will be doing structural model also. So what is the objective of the structural model? As it is there to assigning relationships between constructs. Remember, actually the TAM is we have perceived usefulness and perceived ease of use, and they are supposed to determine INT, intention to use, and there is no reason to believe that they should be strictly uncorrelated. So we are considering them as correlated. Now, this INT is actually the error term, right? So we will be having one error component also here, right? So what is the objective of the structural model? Assigning relationship between construct from one construct to another.
it will be based upon the theoretical model. Now, someone has asked whether we don't have any forehand theory, then how we will be using SEM. So there are two aspects. Even if you don't have any forehand theory, you have done, you must be taking up the literature review. And from that literature review, you have an idea of a possible theory, right? So in that cases, it may be tried that we can divide our data set into two parts. On one part, we may attempt CFA. Sorry, one part we may attempt EFA. So from that EFA, a theory, a sort of theory will be proposed, right? And that theory will be confirmed using CFA, right? So even if you don't have any forehand theory, you can always develop that theory using some preconcepts. Okay, right. So here we will be having dependence relationship. Here there are two types of relationship has been mentioned. In this diagram, we are having only one that is known as direct relationship. Right? Yesterday, I have introduced indirect relationship also, but when we are doing mediation analysis, then in that you will have, we'll be having a better idea of what do we mean by indirect relationship. So for the time being, we can, just a moment. For the time being, we may consider only the direct relationship. Again, this path diagram or this path analysis consists of both. We will be taking measurement model as well as structural model or the theoretical model, right? It is just to reconnect with the yesterday's lecture. Now, the second concept that we will be doing today is related to structural model validity. Okay, some steps remaining the same. Here also our objective is to that whether our proposed structural model or the theoretical relationship is explained by the real data or not, right? So how we examine the validity? We examine the acceptable model fit. After that, we examine whether our model is superior to the other models or not. And after that, we estimate the parameters that I will be doing today also. Though I am discussing CFA for that aspect also, but in CFA parameter estimation or the estimates or these relationships are not so important, right? So how we will be examining goodness of fit, right? The measures remain the same. We will be using chi-square value, actual chi-square value, at least one absolute fit index, at least one incremental fit index, and at least one parsimony fit index. That is okay. After that, we compare this with the other models. So that we will be doing in the second part of the data. Now, this case is very simple. So this concept, I am skipping for a bigger case, right? Because here it is not possible to create a new case. Related to these two terms, that is ATFI, right? Adjusted theoretical fit index, this I will be explaining. As you can see, this is CFI measurement model. We have this value. CFI theoretical model, this value we will be having after running the case. DF are the degrees of freedom. So this is the degrees of freedom of our theoretical model, so of the measurement model or CFA. And after that, we will be discussing CFA of the measurement model. Again, the important thing is good fit is necessary, but it is not all in all, right? So good fit is necessary, but not sufficient. Models should be having sound theoretical base also. So we always say in the research paper, agar humne relationship nikal bhi di hai, aur agar is type ki koi relationship hai, it doesn't matter, there is something. Uske liye hum log jaise jab statistics teach karte hai, to we take example of spurious correlation, spurious regression, or nonsense correlation.
हमने अपने क्लास में बहुत ये एग्जाम्पल कई बार लिया है, हम आपको भी एक एग्जाम्पल लेते हैं कि हाउ ओनली डिपेंडेंस अपॉन द रिलेशन, डिपेंडेंस अपॉन द मैथमेटिकल रिलेशनशिप और स्टैटिस्टिकल रिलेशनशिप मे गिव अस सम बैड रिजल्ट्स आल्सो। जैसे किसी पर्सन ने डेटा कलेक्ट किया, डेटा उसने कलेक्ट किया है आइसक्रीम सेल, सो वन वेरिएबल इज आइसक्रीम सेल, और दूसरा डेटा दूसरा वेरिएबल उसने लिया डेथ बिकॉज ऑफ ड्राउनिंग, डूबने से जो डेथ हुई है। ठीक, दो वेरिएबल्स हो गए हैं, दोनों वेरिएबल्स के बीच में अगर आप उसने कोरिलेशन निकाला तो देर इज ए हाई कोरिलेशन। सेकेंड, उसने आइसक्रीम सेल को इंडिपेंडेंट वेरिएबल ले लिया और डेथ बिकॉज ऑफ ड्राउनिंग या डेथ ड्यू टू ड्राउनिंग को उसने डिपेंडेंट वेरिएबल ले लिया, और एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन स्ट्रॉन्ग रिग्रेशन निकल के आया, आर स्क्वायर इज हाई, राइट। और उसने ये थ्योरी प्रपोज कर दी कि आइसक्रीम खाने से डूबने से डेथ होती है, राइट। तो ये दिस इज ए नॉनसेंस स्टेटमेंट, इसको हम लोग स्पूरियस कहते हैं। एक्चुअली हुआ क्या था कि बोथ आर रिलेटेड टू द टेम्परेचर, टेम्परेचर राइज करेगा तो लोग आइसक्रीम ज्यादा खाएंगे, टेम्परेचर राइज करेगा तो लोग स्विमिंग को ज्यादा जाएंगे, पॉन्ड्स में जाएंगे, लेक्स में जाएंगे, रिवर्स में जाएंगे, राइट। और अगर टेम्परेचर कम होगा तो ऑब्वियसली आइसक्रीम सेल भी कम हो जाएगी और लोग जब तैरेंगे ही नहीं, राइट। सो देयर इज वन मोर फैक्टर जो दोनों को इम्पैक्ट कर रहा है, दैट इज टेम्परेचर, राइट। सो कहने का मतलब यह था कि एनीथिंग दैट इज बेस्ड ओनली अपॉन द एनालिसिस, आपका मॉडल बहुत अच्छा फिट आ गया और आपने कोई ऐसी चीज सजेस्ट कर दी जिसका कोई लॉजिकल मीनिंग नहीं है, तो दैट इज ए बैड ऑन द पार्ट ऑफ द रिसर्चर। ओके, ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? इसीलिए दिस आई एम हाईलाइटिंग अ नंबर ऑफ टाइम, गुड फिट इज नेसेसरी, हमने पहले भी इस तरह के स्टेटमेंट लिखे हैं, बट नॉट सफिशियंट, मॉडल शुड हैव साउंड थ्योरिटिकल बेस, बिकॉज गोल ऑफ एसएम इज टू टेस्ट अ थ्योरी, सो थ्योरी इज पैरामाउंट, इज दैट ओके। तो वो थ्योरी आती है डोमेन से, सो वी शुड हैव सम कनेक्शन विद द कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू डोमेन, वॉट एवर द डोमेन दैट वी आर कंसिडरिंग, फाइन, ओके। नाउ इसके बाद का जो वो है, क्योंकि हम लोग वी हैव ऑलरेडी डन सी एफ ए, आपने ई एफ ए भी किया है, राइट। सो लेट अस डिस्कस। नॉर्मली हम लोगों को लगता है सी एफ ए इज द सेकेंड पार्ट ऑफ द ई एफ, राइट। सो लेट अस डिस्कस ये स्टेटमेंट करेक्ट है या नहीं। बताइए, कैन वी से दैट सी एफ इज द सी एफ इज द नेक्स्ट स्टेप ऑफ ई एफ, कैन वी से, और कैन वी से दैट बोथ आर कंसेप्चुअली सेम, कह सकते हैं? यस, ऑनलाइन ऑफलाइन बोलिए जरूर, कोई नहीं बोलेगा, कह सकते हैं क्यों? नहीं तो हम एक्सप्लोर करने के बाद कंफर्म तो करेंगे ना। चलिए कंसेप्चुअली तो ये ठीक है, लेकिन वेदर सी एफ ए इज द सेकेंड पार्ट ऑफ ई एफ ए, ये हम नहीं कह सकते। नहीं, हमने हमने तो ये भी बोला ना कि एक तरह से हमने ई एफ ए से डेवलप किया और सी एफ ए से कंफर्म कर लिया। अच्छा चलिए, हम एक दूसरा स्टेटमेंट देते हैं, बताइएगा ये स्टेटमेंट करेक्ट है तो व्हाई इट इज करेक्ट। ई एफ ए एंड सी एफ ए कंसेप्चुअली आर 180 डिग्री डिफरेंट। 180 डिग्री डिफरेंस का मतलब मालूम है? अपोजिट, ये कोई बताएगा? ई एफ ए एंड सी एफ ए आर कंसेप्चुअली अपोजिट टू इच अदर। नहीं, वो क्लस्टर है, क्लस्टर नहीं, ई एफ ए एंड सी एफ ए। देखिए, अगर आपने जब संजय सर ने ईएफए पढ़ाया था, सो एरो की डायरेक्शन कहाँ से थी, या यूं हम लिखे वेरिएबल से किस तरफ थी, फैक्टर्स की तरफ थी, फैक्टर कैन आल्सो बी नोन एज कंस्ट्रक्ट, ये था ठीक। हम जो आपको पढ़ा रहे हैं, हमने आपको क्या प्रपोज किया, जो डायरेक्शन थी वो कहाँ थी, कंस्ट्रक्ट से लेकर के वेरिएबल्स या
इंडिकेटर की तरफ से, इजंट इट? सो एक्चुअली दे आर कंसेप्चुअली अपोजिट टू इच अदर. यहां तक क्लियर है? राइट. सो यही चीज इसमें है. एक्चुअली टू टेस्ट द प्रपोज्ड मेजरमेंट थ्योरी, हम लोग कॉन्सेप्ट कौन सा यूज करें, वी आर यूजिंग CFA. टू टेस्ट द प्रपोज्ड मेजरमेंट थ्योरी, हाउ वेल इंडिकेटर रिप्रेजेंट अ सेट ऑफ थ्योरेटिकल कंस्ट्रक्ट, ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं. सो हाउ दे आर अपोजिट, ये तो इन्होंने भी बोला था, EFA इज एन एक्सप्लोरेटरी टेक्निक, CFA इज ए कंफर्मेटरी टेक्निक, राइट. इन EFA वी एस्टिमेट कंस्ट्रक्ट थ्रू द मॉडल, हम लोग न्यूमेरिकली एस्टिमेट करते हैं, इजंट इट? सो इन EFA देयर इज एन इंपेरिकल एस्टिमेशन ऑफ द कंस्ट्रक्ट. आपने देखा था डेटा को रन करा के किया गया था, आइगन वैल्यूज के थ्रू किया गया था. यहाँ पे क्या है, वेरिएबल्स आर असाइन टू द कंस्ट्रक्ट एज पर थ्योरी, इज दैट ओके? नेक्स्ट है, EFA इज ए पोस्टीरियर एनालिसिस, हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, जो हमको मिलता है वो हम ले लेते हैं. वाइल CFA इज प्रायर एनालिसिस, हम पहले से बना करके रखते कि कौन किससे कनेक्ट होगा, इज दैट ओके? राइट. इसको भी हम क्रॉस लोडिंग वी विल बी डिस्कसिंग. आपने ये चीज हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दी है. इसमें डायरेक्शन क्या होता है, वेरिएबल टू कंस्ट्रक्ट होता है, एंड हियर द डायरेक्शन इज कंस्ट्रक्ट टू वेरिएबल, इजंट इट? ओके. नाउ क्रॉस लोडिंग, एनीवन रिमेंबर द रोटेटेड कंपोनेंट मैट्रिक्स और द कंपोनेंट मैट्रिक्स इन EFA, आपको याद है? राइट. सो व्हेन वी फॉर्म द रोटेटेड कंपोनेंट मैट्रिक्स, सो जो हम लोगों ने EFA में किया था, चाहे वेदर यू कंसीडर द कंपोनेंट मैट्रिक्स, अनरोटेटेड कंपोनेंट मैट्रिक्स और द कंपोनेंट मैट्रिक्स, आपने कैसे किया था, यहां पे वेरिएबल्स थे, हियर वी हैव फैक्टर्स, सपोज वी टेक सर्टेन फैक्टर्स, ओके, ठीक, और यहां पे कुछ वैल्यूज दे रखे थे, 0.7, 0.3, 0.25 एंड सो, इज दैट ओके? फाइन. इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो वेरिएबल है ये F1 से भी कनेक्ट है, F2 से भी कनेक्ट है और F3 से भी कनेक्ट है, ठीक. दिस कॉन्सेप्ट इज नोन एज, इसको हम लोग कहते हैं क्रॉस लोडिंग, राइट. एंड दिस इज, चलिए यहां तो ये वाला इशू नहीं था, लेकिन अगर मान लीजिए इस तरह के वैल्यूज होते 0.65, 0.60, 0.54, राइट. सो देयर इज सब्सटेंशियल फैक्टर लोडिंग ऑन डिफरेंट फैक्टर्स, राइट. सो ये प्रॉब्लम हम लोग अवॉइड करते हैं इन ऑर्डर टू मेक द फैक्टर्स फ्रॉम EFA, राइट. इसीलिए उसमें आपको बताया भी गया था कि वी शुड यूज रोटेटेड कंपोनेंट मैट्रिक्स, वंस वी रोटेट सो उसमें क्रॉस लोडिंग्स क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, जीरो नहीं होती है, इज दैट ओके? राइट. सो वेदर द क्रॉस लोडिंग्स आर हाई और लो, दे विल ऑलवेज बी देयर इन EFA, राइट. अब आप लोग यहां पे देखिए, जो हम लोगों ने डायग्राम बनाया था, यहां पे क्रॉस लोडिंग है. दिस PU1 इज असाइन टू ओनली PU, राइट. दिस INT इज बीइंग असाइन टू ओनली INT1 इज बीइंग असाइन टू INT, दोनों को नहीं असाइन किया गया, राइट. इन द सेम वे दिस एरर कंपोनेंट E1 इज बीइंग असाइन ओनली टू दिस एंड E2 टू डिफरेंट, E3 टू डिफरेंट एंड सो ऑन, इज दैट ओके? सो देयर इज नो क्रॉस लोडिंग, इसमें कोई क्रॉस लोडिंग नहीं है. लेकिन अगर हमने इसको इससे भी कनेक्ट कर दिया होता तो ये क्या बन जाता, क्रॉस लोडिंग, राइट. सो इन CFA और द मेजरमेंट मॉडल देयर इज नो क्रॉस लोडिंग, इज दैट ओके? सो दिस इज द अदर बिग डिफरेंस दैट वी डोंट हैव क्रॉस लोडिंग्स. In EFA, there will be cross-loading. And here, we don't have any cross-loading. Is it clear? After that, ये तो आपको हम बताए चुके, here constructs are defined first and they are operationalized through indicators. Okay? Fine. We have already discussed the path diagram. ये हम already discuss कर चुके हैं.
पाथ दैट आर मेंशनड आर फ्री टू बी एस्टिमेटेड, जो पाथ नहीं होते दे आर फिक्स टू जीरो। ओके यस कि नो? हम ही ने 4.5 घंटे पढ़ाए, आप लोगों ने कम पढ़ा है, तो कुछ रिस्पॉन्स करते रहिए, बेटर रहता है। ओके ये तो हम लोग डिस्कस ही कर चुके हैं। अब देर आर सर्टेन कॉन्सेप्ट्स, कुछ लोगों ने क्वेश्चन भी पूछे थे, बिफोर रनिंग द थ्योरेटिकल मॉडल लेट अस डिस्कस दिस कॉन्सेप्ट राइट। द फर्स्ट थिंग इज स्टैटिस्टिक्स वाले अच्छे से जानते हो सकता है, साइकोलॉजी वाले भी जानते हो, द फर्स्ट कॉन्सेप्ट इज रिलेटेड टू यूनिडाइमेंशनलिटी राइट। यूनिडाइमेंशनलिटी का मतलब क्या है कि सेट ऑफ इंडिकेटर्स आर एक्सप्लेन्ड बाय वन एंड ओनली वन कंस्टेंट राइट, इसको हम लोग कहते हैं यूनिडाइमेंशनल। आपने देखा था सीएफए या आगे भी हम जाएंगे इन द थ्योरेटिकल मॉडल, यूनिडाइमेंशनलिटी शुड बी मेंटेन। व्हाई? ये तो आप कह सकते हैं कि हमारी मर्जी नहीं है, हमने बनाया ही नहीं है, तो दैट्स ओके। लेकिन व्हेन वी डिस्कस द मॉडिफिकेशन इंडिसेस, मॉडिफिकेशन इंडिसेस इज यूज्ड टू इम्प्रूव योर मॉडल राइट। सो इन मॉडिफिकेशन इंडिसेस देयर मे बी सजेशंस कि दैट INT1 को किससे कनेक्ट कर दो, PU से कनेक्ट कर दो राइट। सो आपको इन सब सजेशंस को क्या करना है, आपको एक्सेप्ट नहीं करना। इफ यू कनेक्ट तो काई स्क्वायर वैल्यू विल डिक्रीज। काई स्क्वायर वैल्यू डिक्रीज होने का मतलब है कि आपकी गुडनेस ऑफ फिट क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी या डिक्रीज हो जाएगी? का स्क्वायर वैल्यू डिक्रीज होगी तो हमारी गुडनेस ऑफ फिट, हर तरह की गुडनेस ऑफ फिट इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी? इट विल इंक्रीज, है कि नहीं राइट। सो लोअर द का स्क्वायर वैल्यू बेटर इज द फिटनेस। तो अगर आपको सजेशन मिल भी रहा है कि कनेक्ट INT1 और कनेक्ट PU1 विद PE और PU1 विद PE1, नेवर एक्सेप्ट दैट। सो आपकी का स्क्वायर की वैल्यू इंप्रूव हो जाएगी, सभी गुडनेस ऑफ फिट मेजर्स वुड बी इंप्रूव, बट दैट इज कंसेप्चुअली रॉन्ग फाइन राइट। सो फॉर दैट पर्पज यूनिडाइमेंशनलिटी लिखी गई, सेट ऑफ इंडिकेटर बी एक्सप्लेन बाय ओनली वन कंस्ट्रक्ट, ऑल क्रॉस लोडिंग्स एंड ऑल एरर कोवेरियंस आर सेट टू जीरो। हम सेट टू जीरो का मतलब दे आर नॉट कनेक्टेड, दे आर नॉट कनेक्टेड मीन्स दे आर फिक्स टू जीरो, इज दैट ओके। नेक्स्ट क्या होता है, दिस इज कॉन्जेनेरिक मेजरमेंट मॉडल। इसका जो कॉम्बिनेशन होता है दैट इज नोन एज कॉन्जेनेरिक मेजरमेंट मॉडल, सेवरल यूनिडाइमेंशनल कंस्ट्रक्ट, नो क्रॉस लोडिंग, नो कोवेरियंस इन बिटवीन देम राइट। तो जो मॉडल हम लोग कर रहे हैं, कंस्ट्रक्ट आर यूनिडाइमेंशनल राइट, बट द मॉडल कैन बी नोन एज कॉन्जेनेरिक मॉडल, इज दैट ओके। आइटम पर कंस्ट्रक्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इफ वी हैव लार्ज नंबर ऑफ इंडिकेटर्स तो रिलायबिलिटी वुड बी बेटर, बट इफ वी इंक्रीज नंबर ऑफ इंडिकेटर्स देन ऑब्वियसली पार्सिमनी वुड डिक्रीज। सो इट इज ऑलवेज अ क्वेश्चन कि हम कितने रखें कितने नहीं रखें राइट। सो स्टैटिस्टिक्स में ऐसा कई बार होता है कि देयर इज अ सजेशन टू यू इंक्रीज द वेरिएबल्स राइट, रिग्रेशन में भी मिलता है, बट वंस यू इंक्रीज द वेरिएबल्स तो मेजरमेंट एरर वुड डिक्रीज, लेकिन क्या आप चीज बढ़ जाएगी? स्टैट्स के अलावा वाले भी बोला करें तुम लोग, मल्टीकोलरिटी विल इंक्रीज और नॉट राइट। सो मेजरमेंट एरर वुड डिक्रीज बट मल्टीकोलरिटी विल ऑल्सो इंक्रीज राइट। सो ऐसा हमेशा चैलेंज होगा। सो दिस इज द पार्ट ऑफ द रिसर्चर टू डिसाइड कि उसको करना क्या है राइट। सो हियर ऑल्सो देयर विल बी इश्यूज विद रिस्पेक्ट टू रिलायबिलिटी एज वेल एज पॉसिबिलिटी। आइडेंटिफिकेशन वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, दिस रिफ्लेक्टिव मेजरमेंट मॉडल, ये मॉडल कौन से हैं, जहां पे कंस्ट्रक्ट से कहां पे आ रहा है इंडिकेटर, लेटेंट कंस्ट्रक्ट्स कॉज इंडिकेटर्स एंड एरर्स आर रिजल्ट इन इनएबिलिटी टू एक्सप्लेन फुल्ली राइट। ये आपको डिस्कस हो गया। देर आर अदर मॉडल्स ऑल्सो जो हम लोग अभी नहीं कर रहे हैं राइट, लेकिन हमने आपको मॉडर्न टॉपिक्स में लिख रखा है। दे आर नोन एज फॉर्मेटिव मेजरमेंट मॉडल राइट। इसमें उल्टा होता है कि मेजरमेंट वेरिएबल्स कैन विल कॉज द कंस्ट्रक्ट ओके राइट। सो आप ये कह सकते हैं ये तो सीएफए ईएफए वाली चीज है, इट इज नॉट ईएफए। जैसे आप लोगों ने सुना होगा देर आर नंबर ऑफ इंडिसीज, जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिसीज राइट,
हंगर इंडिसेस, ठीक, या जो हम लोग कहते हैं जैसे दीज सिटीज आर बेटर टू लिव एट, सो देर आर इंडिसेस दैट आर क्रिएटेड। ऑब्वियसली अगर हमको सिटी को एक्सप्लेन करना है कि सिटी जैसे अ पर्टिकुलर सिटी इज गुड टू लिव एट, सो इट विल बी कंसिस्टिंग ऑफ अ नंबर ऑफ थिंग्स, राइट, होगा कि नहीं होगा, मीन्स देयर विल बी नंबर ऑफ इंडिकेटर्स दैट मे बी यूज इन ऑर्डर टू डिफाइन कि व्हाट अ गुड लाइफ इज। इसके थ्रू हम लोग क्या बनाते हैं, एक लिविंग इंडेक्स या ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, वी क्रिएट दैट टाइप ऑफ इंडेक्स। तो वेन एवर यू थिंक टू क्रिएट सच इंडेक्स, तुमको सिंपली सम करके नहीं बनाया जाता, वी हैव फॉर्मेटिव मेजरमेंट मॉडल ऑल्सो, राइट। फॉर्मेटिव फैक्टर्स आर नॉट कंसिडर्ड एज लैटेंट, एज इंडिकेटर और कंपोजिट, वेयर ईच इंडिकेटर हैज अ पोटेंशियल कॉन्ट्रीब्यूटिंग कॉज, जो हमने आपको एक्सप्लेन किया, इज दैट ओके। बट एट प्रेजेंट वी आर एग्जामिनिंग ओनली द रिफ्लेक्टिव मॉडल्स, ओके, फाइन। हाँ, दिस कॉन्सेप्ट वी हैव डिस्कस, दिस कॉन्सेप्ट वी हैव ऑल्सो डिस्कस, इश्यूज इन आइडेंटिफिकेशन, जो हमने आपको तीन इंडिकेटर्स का बताया था वो हमने डिमोन्स्ट्रेट भी किया था, सो ऑल दिस कॉन्सेप्ट हैज बीन डिस्कस, इज दैट ओके, राइट, फाइन, ओके। नाउ वी हैव ऑलरेडी रन द सीएफए, ये हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है, वी हैव डिस्कस द फर्स्ट कॉन्सेप्ट दैट इज रिलेटेड टू काई स्क्वायर, राइट, वी हैव डिस्कस सर्टेन कॉन्सेप्ट, सर्टेन कॉन्सेप्ट आर रिमेनिंग, सो लेट अस डिस्कस इन डिटेल ऑल्सो। सो हियर इम्पेरिकल असेसमेंट ऑफ द मॉडल एक्यूरेसी, अगेन वी आर कंपेयरिंग थ्योरी विद द रियलिटी, राइट। असेसमेंट फिट कैसे होता है, फर्स्ट वी कंपेयर सैंपल वेरियंस कोवेरियंस मैट्रिक्स विद द एस्टिमेटेड वेरियंस कोवेरियंस मैट्रिक्स एंड वी हैव कंपेयर्ड इट थ्रू काई स्क्वायर, राइट। नेक्स्ट क्या है, ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ द कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, कुछ जगह कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी पढ़ाई जाती है स्पेसिफिकली इन द साइकोलॉजिकल स्केलिंग, हम लोग स्टैटिस्टिक्स में पढ़ाते हैं, वी आर डिस्कसिंग इट इन अ डिटेल एंड हाउ द कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी कैन बी एग्जामिन थ्रू एमोस और दिस। सो हाउ, सो व्हाट इज द कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, एक्सटेंड टू विच ईच सेट ऑफ इंडिकेटर एक्यूरेटली रिफ्लेक्ट, इसीलिए वर्ड यूज किया था रिफ्लेक्टिव मॉडल, थ्योरेटिकल लेटेंट कंस्ट्रक्ट, ओके। इसमें क्या क्या आता है, वंस द फिट वैलिडिटी मीन्स गुडनेस ऑफ फिट इज इस्टेब्लिश, द अदर फोर कंपोनेंट्स ऑफ द कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं, शुड ऑल्सो बी देयर। तो पहली चीज क्या है, कन्वर्जेंट वैलिडिटी, कन्वर्जेंट वैलिडिटी मीन्स देयर शुड बी अ कन्वर्जेंस, इंडिकेटर शुड कन्वर्ज और शेयर हाई परसेंटेज ऑफ वेरियंस इन कॉमन, ओके। कैसे करेंगे इस पे आप फोटोग्राफ कर लीजिए, राइट, हो गया, इसकी नेक्स्ट वाली भी कर लीजिए, एक डिस्क्लेमर, एक्चुअली ऑल दिस कॉन्सेप्ट्स आर क्वाइट टफ आई नो, राइट, लेकिन हम आपको फर्स्ट हैंड में सब से इंट्रोड्यूस करा दे रहे हैं, राइट। इट इज नॉट नेसेसरली दैट इन ऑल रिसर्च पेपर इन ऑल थीसिस ऑल दिस कॉन्सेप्ट शुड बी देयर, राइट, बट एज ए टीचर आई शुड इंट्रोड्यूस ऑल द कॉन्सेप्ट अप टू द कोर, इज दैट ओके। सो हो सकता है आपको कहीं पे डिसकंफर्ट लगे, सो बियर विद मी ऑल्सो, राइट, सो कुछ दिनों में ये चीजें क्लियर हो जाती है, इज दैट ओके, राइट। सो एनी वे, सो नाउ वी आर डिस्कसिंग कन्वर्जेंट वैलिडिटी, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस गुडनेस ऑफ फिट, वी हैव कवर्ड दैट। Now, what are the concepts that are there for the convergent validity? That indicator should converge or share high percentage of variance with the
फैक्टर दैट इज अंडर कंसिडरेशन. तो पहला पहला क्या है, फैक्टर लोडिंग, दे आर ऑल्सो नोन एज पाथ एस्टिमेट्स. सो स्टैंडर्डाइज्ड लोडिंग शुड आइडियली बी मोर देन 0.7, राइट. 0.7 क्यों रहते हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा जो कम्युनलिटीज होती है फैक्टर या वेरिएंस एक्सट्रैक्टेड होता है, दैट इज द स्क्वायर ऑफ द फैक्टर लोडिंग, कोरिलेशन का स्क्वायर होता है. तो इफ वी स्क्वायर 0.7 तो हमको कितना मिल जाएगा, 0.49. सो दैट इज अप्रोक्सीमेटली 0.5. सो व्हाट इज द बॉटम लाइन, दैट इन द आइडियल कंडीशन ऑल द फैक्टर लोडिंग शुड बी ग्रेटर देन 0.7, और इतना नहीं हो पा रहा है. बट इवन देन अगर स्टैंडर्ड लोडिंग 0.5 के ऊपर है, देन दैट्स ओके. इट मींस अगर स्टैंडर्ड लोडिंग्स आर बिलो 0.5, सो हमको क्या करना पड़ेगा, वी हैव टू रिमूव दैट इंडिकेटर. ठीक, अभी हम आपको दिखा रहे हैं, इज दैट ओके, राइट. दिस दिस स्टैंडर्ड लोडिंग, इसका सॉरी नोटेशन रह गया था यहाँ, द नोटेशन इज एल आई, हम लोग एल आई इसको यूज करेंगे. अब नाउ ऑल ऑफ यू हैव दिस टेबल ऑलरेडी, ओके. क्लिक ऑन एस्टिमेट्स, क्लिक ऑन एस्टिमेट्स, इट इज देयर, ओके. यस्टरडे वी हैव डिस्कस द मॉडल फिट, नाउ वी विल बी डिस्कसिंग द एस्टिमेट्स, ओके. नाउ वेदर सीएफए और द स्ट्रक्चरल मॉडल, व्हाट इज द फर्स्ट थिंग, यहाँ पे आपको रिलेशनशिप दिख रहे हैं, व्हाट इज द फर्स्ट रिलेशनशिप, पीयू से PU1. इसमें कुछ कैलकुलेट नहीं किया गया है बिकॉज इट हैज बीन असाइंड 1 ऑलरेडी बाय द सॉफ्टवेयर, राइट. आपको याद है जो हमने कल आपको कॉन्सेप्ट बताया था, तो इट हैज नॉट बीन एग्जामिन, ठीक. फॉर ईच कंस्ट्रक्ट देयर इज 1, यहाँ पे एक एस्टिमेट आया, एल आई की वैल्यू 1 है, एंड दैट हैज नॉट बीन कंसीडर, ओके. वी वोंट बी डिस्कसिंग द अनस्टैंडर्डाइज्ड रिग्रेशन एस्टिमेट, इसको हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे. बट व्हाई आई एम टेकिंग अप दिस टेबल, बिकॉज हियर वी आर हैविंग एन इम्पॉर्टेंट टर्म, दैट इज अ पी वैल्यू. आप देख रहे हैं कि सभी पी वैल्यूज में क्या बना हुआ है, 3 स्टार्स, राइट. 3 स्टार्स का मतलब क्या होता है, कि दीज वैल्यूज आर बिलो 0.001, राइट. इफ देयर इज 1 स्टार, 1 स्टार मीन्स वैल्यू इज बिलो 0.05. इफ देयर इज 2 स्टार, देन वैल्यू इज बिलो 0.01, एंड इफ देयर आर 3 स्टार्स, वैल्यूज आर बिलो 0.001. इज दैट ओके, राइट. मीन्स ऑल दीज वैल्यूज आर बिलो 0.001. सो इफ वी गो विद द 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, ऑब्वियसली दीज वैल्यूज आर लेस. एच नॉट क्या होगा, इसका एच नॉट क्या होगा, यस बताएं कोई. हम लोग रिग्रेशन एनालिसिस में व्हेन वी टेस्ट द रिग्रेशन कोफिशिएंट, तो हम लोग क्या लेते हैं, बीटा इक्वल टू 0, राइट. सो यहां पे इंस्टेड ऑफ बीटा वी हैव यूज्ड द टर्म एल आई, एल आई आर द पाथ कोफिशिएंट. सो एच नॉट वुड बी एल आई इक्वल टू 0. एंड इफ द पी वैल्यू इज बिलो 5% पे लेके चल रहे हैं, बिलो 0.05, सो इट मीन्स दैट पाथ इज सिग्निफिकेंट, दैट पाथ एस्टिमेट इज सिग्निफिकेंट, इज दैट ओके. यहाँ क्लियर है. सो पहली चीज आपने क्या ऑब्जर्व करी, ऑल द पाथ्स आर सिग्निफिकेंट, राइट. अगर ऐसा नहीं होता तो बोलिए, वी एलिमिनेट दैट पाथ. देखिए हम लोग कर क्या रहे हैं यहां पे, वी आर कंफर्मिंग वेदर द PU1 इज ए प्रॉपर इंडिकेटर ऑफ PU, PU2 इज ए प्रॉपर इंडिकेटर ऑफ PU, PU3 इज ए प्रॉपर इंडिकेटर ऑफ PU3. इसी को तो कंफर्म कर रहे हैं, अगर नहीं होगा तो हम उसको अपने डायग्राम से डिलीट कर देंगे, एंड वी रीरन आवर पाथ एनालिसिस, इज दैट ओके. सबको क्लियर है. सो एनीवे ऑल आर सिग्निफिकेंट, क्योंकि छोटा सा मॉडल है, सो वी आर नॉट डिलीटिंग एनी पाथ.
फाइन, लेकिन अगर आपको अपने रिसर्च पेपर में इफ सम पाथ अपीयर्स टू बी इनसिग्निफिकेंट, डिलीट दैट पाथ। डिलीट दैट पाथ हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि सपोज पीयू पीयू टू इज नॉट सिग्निफिकेंटली रिलेटेड, तो आप क्या करेंगे, इसको यहां पे डिलीट कर देंगे। फाइन, ओके। नाउ वी आर डिस्कसिंग द फर्स्ट कॉन्सेप्ट जो हमने आपको दिखाया था कि दैट ऑल स्टैंडर्ड लोडिंग शुड बी आइडियली ग्रेटर देन 0.7 और एटलीस्ट ग्रेटर देन 0.5, अदरवाइज इवन इफ दे आर सिग्निफिकेंट दे शुड बी डिलीटेड, राइट। सो दीज आर द स्टैंडर्डाइज वेज, आपको दिख रहे स्टैंडर्डाइज वे, डिलीशन की जरूरत है, बोलो? नो, बिकॉज ऑल द फैक्टर लोडिंग्स आर, ऑल द पाथ लोडिंग्स आर ग्रेटर देन 0.7, इज दैट ओके? फाइन, व्हाट वाज द सेकेंड पॉइंट, दैट एवरेज वेरियंस एक्सट्रैक्टेड एवीई, राइट। एवीई का फॉर्मूला आपको लिखा ही था, एवीई शुड बी ग्रेटर देन 0.5, ओके। सो व्हाट वाज एवीई, एवीई वाज इट, वी विल बी चेकिंग इट कंस्ट्रक्ट वाइज, एल आई स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन, राइट। सो इफ वी हैव टू कंसीडर पीयू, पीयूज इंडिकेटर, सो आप क्या करेंगे, इसका एवीई निकालना है, तो कितना आएगा, 0.921 स्क्वायर प्लस 0.977 स्क्वायर प्लस 0.963 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 3, राइट। ऑब्वियसली अगर 0.9 का स्क्वायर करें तो कितना आएगा, 0.8 तो आएगा ही इन एनी केस, राइट। सो ऑल द स्क्वायर्स आर ग्रेटर देन 0.8, तो इनका एवरेज भी क्या रहेगा, 0.8, सो ऑब्वियसली दिस एवीई इज ग्रेटर देन 0.5। आप कैलकुलेट करके देख लीजिए, वरना एक्सेल पे करिए, एक्सेल पे कैलकुलेट करिए, ओके। जस्ट ए मोमेंट, तो जस्ट ए मोमेंट, ओके। सो आप क्या कर सकते हैं, सम प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगाया, ओके एवीई, पीयू का एवीई कितना आया, 0.09, आप लोग चेक कर सकते हैं, इज दैट ओके। सम प्रोडक्ट में हमने क्या करा है, उसी कॉलम को उसी से मल्टीप्लाई करा और सम करके 3 से डिवाइड कर दिया है, तो स्क्वायर आ गया, इज दैट ओके। सो यू कैन चेक व्हाट इज द एवीई ऑफ ऑल द फैक्टर्स, इट इज डन, राइट। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट दैट इज रिलेटेड टू, जस्ट टू शो यू, सॉरी। So we have discussed AVE. Is that okay? Now for the reliability, we require two things. Crossback alpha, आपको मालूम होगा. I will be repeating that, right? We are also discussing construct reliability. Construct reliability का आपको formula दिख रहा है, right? What is the formula? Sigma li whole square divided by sigma li and divided by sigma ei. ये formula आपके पास है. ओके, ठीक। सो हम इसको भी कैलकुलेट करके दिखा देते हैं, अब वी है ऑलरेडी हैव एलाइज, वी रिक्वायर एरर टर्म्स, एरर्स,
हमने एरर्स को सेव नहीं किया क्या? जस्ट ए मोमेंट, ओके एरर्स कहाँ चले गए? स्टैंडर्डाइज्ड रिग्रेशन वेट्स आर देयर, कोवेरिएंसेस आर देयर, कोरिलेशंस आर देयर, वेरिएंसेस आर देयर, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन, मैट्रिसेस, ओ यस, दीज आर द एरर्स टर्म्स। हम उसको अलग से ढूंढ रहे थे। दीज आर द एरर टर्म्स। आपको दिखा ये वाले टर्म्स, E1, E2, E3 आर देयर, राइट? सो अगेन वी आर कॉपीइंग दिस एंड वी आर पुटिंग दिस ऑन आवर एक्सेल शीट। इज दैट ओके? राइट। सो फॉर रिलायबिलिटी, कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी, वी रिक्वायर सिग्मा एल आई। सपोज वी आर कैलकुलेटिंग दिस फॉर पीयू, हमको पीयू के लिए कर रहे हैं, ठीक? द फर्स्ट टर्म इज एल आई। हाउ एल आई इज बीइंग कैलकुलेटेड, राइट? वी आर समिंग दिस थ्री टर्म्स, PU1, PU2, PU3, राइट? हम लोग कर रहे हैं, एल आई को सम कर रहे हैं। इज इट ओके? राइट। सो दिस इज एल आईज एंड वॉट आर द एरर टर्म्स, ई आई टर्म्स आर, जस्ट टू शो यू द मॉडल, पी यू के, सॉरी, हम लोग किसको डिस्कस कर रहे थे? पी यू को डिस्कस कर रहे थे। इसके एरर टर्म्स क्या है? E1, E2, E3, दे आर द एरर टर्म्स, राइट? सो वी विल बी सेलेक्टिंग E1, E2, E3। ये हमने इसको सेलेक्ट करने के करना है। So we will be putting sum, right? And we are calculating the sum of E1, E2, E3. आपको दिखाई दिया, right? So ये हम लोगों ने दो चीजें कैलकुलेट कर ली, वन इज एल आई, अदर इज ई आई, राइट? एंड वॉट इज द फॉर्मूला, वॉट इज द फॉर्मूला फॉर द कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी? न्यूमरेटर में वी हैव समेशन एल आई स्क्वायर, राइट? सो समेशन एल आई स्क्वायर है, तो वी हैव सेलेक्टेड दिस। इसका हम लोग क्या कर दें? स्क्वायर कर दिया, राइट? और वी डिवाइड इट बाय, हमको क्या करना, इसी के स्क्वायर को सम करना है, राइट? सो अगेन वी सेलेक्टेड दिस, ठीक? इसका हमने क्या करा? स्क्वायर करा, ठीक? आफ्टर दैट वी प्लस, प्लस के बाद किसको सम किया? एरर्स को। कोई जरूरी नहीं है आप मैन्युअली करिए,
मतलब एक्सेल से करिए आप किससे कर सकते हैं, मैन्युअली भी कर सकते हैं, राइट। कितनी वैल्यू आ गई, 0.94। एक्सपेक्टेड कितना था, कितना आना चाहिए था, 0.7, राइट। सो इट मींस आवर आवर मॉडल इज शोइंग कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी लॉस। इज दैट ओके, क्लियर है, फाइन। इफ यू वॉन्ट द चेकिंग ऑफ द क्रॉन्च बैक अल्फा, हाउ यू कैन चेक द क्रॉन्च बैक अल्फा, अगर आपने नहीं भी पढ़ा है, सो यू कैन गो टू एनालाइज, आफ्टर एनालाइज गो टू स्केल एंड देन गो टू रिलायबिलिटी एनालिसिस, राइट। पाथ क्या है, एनालाइज स्केल एंड देन गो टू रिलायबिलिटी एनालिसिस। इन द रिलायबिलिटी एनालिसिस वी हैव क्रॉन्च बैक अल्फा। पहले तीन फैक्टर्स, पहले तीन इंडिकेटर्स आर, हम लोग पीयू का चेक कर रहे हैं, सॉरी, दिस इज PU1, PU2 एंड PU3, दीज आर द आइटम्स, फाइन। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ क्रॉन्च बैक अल्फा, 0.968। एक्सपेक्टेशन क्या थी कि क्रॉन्च बैक अल्फा शुड बी ग्रेटर देन 0.6, इज दैट ओके। ये आपको एंड में दिख रहा है, दिस इज क्रॉन्च बैक अल्फा, दिस इज 0.968, ओके, फाइन। हम वी आर चेकिंग इट फॉर पीयू ओनली, राइट। अगर आपको पीई, आपको एक और रन कर देते हैं, जस्ट फॉलो दिस, सपोज वी वांट टू रन फॉर पीई, सो गो टू एनालाइज, गो टू स्केल, गो टू रिलायबिलिटी एनालिसिस एंड सेलेक्ट, सपोज वी वॉन्ट दिस फॉर पीईस, राइट। तो जिसको भी लेना है आप तीन ले लीजिए, अपने उसके ले लीजिए इंडिकेटर्स, प्रेस ओके। सो व्हाट इज द रिलायबिलिटी स्टैटिस्टिक्स ऑफ पीई, 0.953, ओके, क्लियर। अदरवाइज ऑल्सो इवन इफ यू डू द पायलट टेस्टिंग ऑल्सो, आप लोग ने पायलट पढ़ाई है, पायलट टेस्टिंग पढ़ी है क्वेश्चन आयर के लिए, सो इवन फॉर द पायलट टेस्टिंग ऑल्सो वी रिक्वायर दिस क्रॉन्च बैक अल्फा, मीन्स द स्केल आइटम शुड बी रिलायबल इन नेचर, फाइन। सो ओके, सो नाउ दिस वी हैव डिस्कस, सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, आई हैव डिमोन्स्ट्रेटेड ओनली वन, आप इसको रिपीट कर सकते हैं। वी हैव डिस्कस रिलेटेड टू फैक्टर लोडिंग, देन वी डिस्कस द एवरेज वेरियंस एक्सट्रैक्टेड, देन वी डिस्कस द रिलायबिलिटी थ्रू क्रॉन्च बैक अल्फा एज वेल एज कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी, ओके। आफ्टर दैट वी गो, देखिए कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी का मतलब क्या है, कि दैट द कंस्ट्रक्ट दैट इज देयर शुड बी रिलायबल विद रिस्पेक्ट टू इट्स इंडिकेटर, सो वी आर बेसिकली कंसर्न विद वन कंस्ट्रक्ट ओनली। नाउ सिंस दे आर द डिफरेंट कंस्ट्रक्ट, इन स्पाइट ऑफ हैविंग द कोरिलेशन, बट दे शुड बी डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर ऑल्सो, राइट। सो फॉर दैट पर्पज वी रिक्वायर डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी ऑल्सो। हाउ द डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी है, एक्सटेंट टू विच अ कंस्ट्रक्ट इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम अदर, मीन्स ईच कंस्ट्रक्ट शुड बी यूनिक इन नेचर, ओके। सो होना क्या चाहिए, ए वी ई फॉर पेयर ऑफ कंस्ट्रक्ट शुड बी ग्रेटर देन द स्क्वायर्ड कोरिलेशन बिटवीन द पेयर ऑफ कंस्ट्रक्ट, अभी हम बता रहे हैं। सेकेंड चीज, देर इज नो क्रॉस लोडिंग, सो वी हैव ऑलरेडी इंश्योर दैट देयर इज नो क्रॉस लोडिंग। अब नाउ द फर्स्ट थिंग इज दैट ए वी ई फॉर पेयर ऑफ कंस्ट्रक्ट शुड बी ग्रेटर देन स्क्वायर्ड कोरिलेशन बिटवीन दोज टू पेयर, ओके। इसको हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, सो फॉर दैट पर्पस वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेट, सपोज वी वांट टू डिस्कस इट फॉर पीयू एंड आई एन, पीयू एंड पीई, वी हैव ऑलरेडी डिटरमिन द एवीई ऑफ पीयू कितना आया था, दैट वॉज 0.91, 0.91 आया था। आप इसी तरह किसका निकाल लीजिए,
पीई का, पीई का क्या आएगा, सम प्रोडक्ट, राइट। वी सेलेक्ट द फैक्टर लोडिंग्स ऑफ पीईज, ओके, एंड वी डिवाइड इट बाय थ्री बिकॉज देर आर थ्री। एक हम लोग की आदत बहुत खराब पड़ जाती है, वंस यू टीच द एनालिटिक्स, तो उसमें जब भी हम लोग जुपिटर नोटबुक में वर्क करते हैं हमेशा शिफ्ट एंटर एंटर करते हैं, तो वो एक्सेल पे भी आदत पड़ जाती है शिफ्ट एंटर एंटर करने की, तो कुछ और सिलेक्ट हो जाता है। एनीवे सॉरी, इसमें देयर इज सम एरर, लेट मी चेक। ओके हाँ, वो हट गया, जस्ट ए मोमेंट, इट शुड बी दिस कॉमा, इट शुड बी दिस, ओके, इज दैट ओके, राइट। अब देखिए, वन वैल्यू इज 0.91, अदर वैल्यू इज 0.875, राइट। सो व्हाट वी आर चेकिंग दैट एवीई फॉर द पेयर ऑफ कंस्ट्रक्ट शुड बी ग्रेटर देन स्क्वायर कोरिलेशन अमंग दोस कंस्ट्रक्ट। सो दिस इज गिवन इन द आउटपुट, कहीं पे स्क्वायर कोरिलेशन भी दे रखते हैं। व्हाट इज द कोरिलेशन बिटवीन पीयू एंड पीई, कितना है, 0.401। इसका स्क्वायर करेंगे तो ऑब्वियसली वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.1617 आ जाएगी कि नहीं। सो बोथ द वैल्यूज ऑफ 0.91 एज वेल एज 0.84 आर ग्रेटर देन 0.16, राइट। इट मींस आवर मॉडल इज शोइंग डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी। ओके अगेन आई एम टेकिंग अप ऑल द एस्पेक्ट, बट इट इज नॉट एट ऑल नेसेसरी दैट इन ऑल द रिसर्च पेपर्स एवरी एस्पेक्ट शुड बी इंक्लूडेड। बट इफ यू आर राइटिंग फॉर अ गुड जर्नल, हायर कैटेगरी जर्नल्स पे आप लिख रहे हैं, तो इट माइट बी पॉसिबल दैट दे विल बी डिमांडिंग ऑल द एस्पेक्ट्स रिलेटेड टू सेम। ओके सो दिस हैज बीन डिस्कस। देन वी हैव कंटेंट वैलिडिटी, डिग्री ऑफ करस्पॉन्डेंस बिटवीन द इंडिकेटर एंड कर्सर, इट शुड कम फ्रॉम द थ्योरी दैट हैज ऑलरेडी बीन देयर। एंड द लास्ट वन इज नोमोलॉजिकल वैलिडिटी, कोरिलेशन अमंग कंस्ट्रक्ट्स मेक सेंस। तो इसका भी थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन होता है, सिंस दे बिलोंग टू द सेम मॉडल सो इट इज लॉजिकल दैट दे शुड बी कनेक्ट। इज दैट ओके, क्लियर हो गया। ओके ऑल दिस कॉन्सेप्ट दैट वी आर डिस्कसिंग इन सीएफए वुड बी एप्लीकेबल फॉर द स्ट्रक्चरल मॉडल ऑल्सो, तब हम लोग इतना डिटेल में डिस्कस नहीं करें। फाइन, नाउ वन इंपॉर्टेंट थिंग इज दिस इज द मॉडल डायग्नोस्टिक। हम लोग डायग्नोस क्यों करते हैं, इंप्रूव करने के लिए, राइट। सो व्हाट इज द मॉडल डायग्नोस्टिक, देर आर सर्टेन मॉडिफिकेशंस आर देयर टू इंप्रूव द मॉडल वैलिडिटी। ठीक, कैसे करते हैं, फर्स्ट वी एग्जामिन द पाथ एस्टिमेट, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, दैट स्टैंडर्ड फैक्टर लोडिंग बिलो द कट ऑफ वैल्यू मे बी कंसिडर फॉर डिलीशन, राइट। द इम्पॉर्टेंट वर्ड इज कौन सा वर्ड है इंपॉर्टेंट, वाई मे बी, बिकॉज इट शुड हैव थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन ऑल्सो। खाली आप वैल्यूज के बेसिस पे किसी को डिलीट नहीं करें, इज दैट ओके, राइट। समटाइम्स इट मे बी प्रॉब्लमेटिक ऑल्सो, अगर मान लीजिए किसी में जैसे यहीं पे तीन थे, और मान लीजिए आपने एक को डिलीट कर दिया, तो वहां कितने बचेंगे इंडिकेटर, दो। सो देयर मे बी सम प्रॉब्लम रिलेटेड टू द मॉडल ऑल्सो, राइट। सो अगेन ऑल दिस सजेशंस आर नॉट एट ऑल एब्सोल्यूट इन नेचर, गॉस्पल ट्रूथ नहीं है, दे आर जस्ट अ सजेशन कि हम वी कैन वी मे यूज देम वी मे नॉट यूज, राइट। नाउ जिसका हमने मेंशन किया था, दिस इज द मॉडिफिकेशन इंडिसेस। मॉडिफिकेशन इंडिसेस क्या है, इट गिव्स द अमाउंट ऑफ रिडक्शन इन द मॉडल काई स्क्वायर वैल्यू बाय लोडिंग एवरी पॉसिबल रिलेशनशिप दैट इज नॉट एस्टिमेटेड, सॉरी ये आप बता दिया करिए फॉरन, ओके राइट। सो दिस ये तो आपको सब सब आपको मिस हो गया होगा कि नहीं, एनीवे राइट।
फोटोग्राफ था आप लोग के पास एनीवे। तो डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी, फेस वैलिडिटी, नोमोलॉजिकल वैलिडिटी वी हैव डिस्कस, वी हैव डिस्कस द पाथ एस्टिमेट आल्सो, राइट, मे बी इज इंपॉर्टेंट अगेन। नाउ व्हाट इज द मॉडिफिकेशन इन डिसीज, वी एस्टिमेट ओनली दोज पाथ विच आर बीइंग मेंशन ऑन द पाथ डायग्राम, जो मेंशन नहीं होते उनको हम एस्टिमेट नहीं करते। सो व्हाट इज द रोल ऑफ मॉडिफिकेशन इन डिसीज, इट गिव्स अमाउंट ऑफ रिडक्शन इन काई स्क्वायर, राइट, बाय लोडिंग एवरी पॉसिबल रिलेशनशिप दैट इज नॉट एस्टिमेटेड। मीन्स जहां पे रिलेशनशिप आपके पाथ डायग्राम में नहीं है, इफ वी कंसिडर दैट रिलेशनशिप, वहां पे अगर हम एरो सिंगल डायरेक्शनल या बाई डायरेक्शनल एरो बना दें, सो देयर विल बी अ रिडक्शन इन द काई स्क्वायर वैल्यू। रिडक्शन इन द काई स्क्वायर मीन्स गुडनेस ऑफ फिट विल इंप्रूव, राइट। नॉर्मली हम कंसिडर कर क्या करते हैं, द मॉडिफिकेशन इन डिसीज दैट आर अबव, अगेन दिस इज जस्ट ए थम रूल, नो स्टैटिस्टिकल जस्टिफिकेशन, दे मे बी कंसिडर फॉर फ्रीइंग। फ्रीइंग का मतलब हम उनको कनेक्ट करते हैं, दे मे बी कंसिडर फॉर इंप्रूवमेंट बाय फ्रीइंग द करस्पॉन्डिंग पाथ टू बी एस्टिमेटेड। ठीक, इस कॉन्सेप्ट को हम दिखाते हैं, फिर इसको हम कंसेप्चुअली फिर मतलब आपको विद वैल्यू आई विल बी एक्सप्लेन। अभी हो सकता है आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा हो ये MI का कॉन्सेप्ट, ठीक इज देयर, ओके। हियर वी हैव मॉडिफिकेशन इंडिसेस, आपको दिखाई दिया, राइट। इफ वी क्लिक मॉडिफिकेशन इंडिसेस देन देयर आर सर्टेन सजेशंस, ओके, दिख रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, हाईएस्ट वैल्यू कौन सी है, 14.27, एंड व्हाट इज द सजेशन, दैट इफ वी कनेक्ट E3 विद E8, इफ वी कनेक्ट E3 विद E8, देयर विल बी अ रिडक्शन ऑफ 14.247 इन द वैल्यू ऑफ काई स्क्वायर, ओके। अभी हमारी काई स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, 42 पॉइंट समथिंग है, बट इफ वी कनेक्ट करके आप देख लीजिएगा, इफ वी कनेक्ट E3 एंड E8, सो दिस वैल्यू विल रिड्यूस टू 28। अब जैसे ये 28 पे रिड्यूस होगी, सभी चीजें क्या हो जाएंगी, इंप्रूव हो जाएंगी, इज दैट ओके, राइट। सो ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव सजेशन लग रहा है कि नहीं लग रहा है, कि हमको कर लेना चाहिए, Isn't it? Now let us discuss कि हमको ये actually करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। Suggestion is we should connect, क्या suggestion था? We should connect E3 with E8. ठीक? हम करेंगे नहीं, time waste होगा। इसको आप करके run करेंगे तो definitely chi square value will reduce and all the goodness of fit measures would improve. My question is करना चाहिए कि बोलिए भाई, यस टू डू और नॉट टू डू, शेक्सपियर ने तो लिखा है कि पूरी लाइफ इसी में निकल जाती है। बताइए करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। नहीं, शायद कुछ नहीं होता, यस। अगर हम ये करते हैं तो यूनिडायमेंशनलिटी विल बी लॉस, कॉन्जेनेरिक रिफ्लेक्टिव मॉडल वुड बी लॉस, क्योंकि वो स्ट्रिक्टली मना करता है, क्या मना करता है, क्रॉस लोडिंग को करता है। तो अगर हम इन दोनों को कनेक्ट कर लेंगे, इट मीन्स वी आर कनेक्टिंग PU3 विद PE2, दैट इज अ बैड सजेशन, ओके, क्लियर है। सो इट शुड नॉट बी अटेम्प्टेड। सो इवन इफ ये अगर आपको अट्रैक्टिव भी लग रहा है तो इसको नहीं करना चाहिए। लाइफ में बहुत सारी चीजें आपको अट्रैक्टिव दिखेंगे जो आपको नहीं करनी चाहिए, इसको आप याद रखिएगा, ठीक, ओके, ये हो गया। इसी तरह नेक्स्ट, चलिए कोवेरियंसेस वी हैव डिस्कस, अब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, देखिए हियर द बेस्ट सजेशन इज वी शुड कनेक्ट PE3 विथ PU3, PE3 विथ PU3 मीन्स वी शुड कनेक्ट PU3 with, सॉरी,
अभी हो नहीं रहा, एनीवे PU3 से PU इसमें कनेक्ट करेंगे, करना चाहिए कि नहीं? अगेन इफ वी कनेक्ट देन क्या नुकसान होगा? यूनिडायमेंशनलिटी विल बी लॉस, कॉन्जेनिट विल बी लॉस, राइट? सो दे शुड बी अवॉइडेड, इज दैट ओके? फाइन, लेकिन ऐसा हो सकता है कि इन सम सिचुएशन दीज सजेशंस मेक सेंस, ठीक? वो हम लोग जब सेकेंड केस करेंगे तो दैट विल बी क्लियर, फाइन? सो मॉडिफिकेशन इन डिसीज इज ओके. देर आर अदर सजेशंस ऑल्सो, लाइक इफ एरर इज हाई, स्टैंडर्डाइज रेजिडुअल कोवेरियंस एस्टिमेट, इफ ऑल द कोवेरियंस एस्टिमेट आर ग्रेटर देन 0.4, सो दैट वैल्यू कैन बी डिलीटेड. स्टैंडर्डाइज रेजिडुअल्स आर ग्रेटर देन 4, दीज वैल्यूज कैन बी डिलीटेड. ये वैल्यूज आपको कहां से मिल जाएंगी, राइट? इफ यू गो टू एस्टिमेट्स, एस्टिमेट्स में आपको ये सब वैल्यूज मिल जाएंगे. जैसे ये आप इसमें जा रहे हैं, इसकी आप स्केलर्स में जाएंगे, सो यू विल बी गेटिंग दीस वैल्यूज, ओके, राइट? सो थ्रू दिस वैल्यूज यू कैन कंसीडर कि दे मे बी कंसीडर फॉर डिलीशन ऑफ, ओके. बट नॉर्मली वी एम्प्लॉय द मॉडिफिकेशन इंडिसेस, नॉर्मली वी गो विद दीज टू कॉन्सेप्ट ओनली बिकॉज दे आर थ्योरिटिकली एग्जामिन ऑन ए नंबर ऑफ टाइम्स. वन इज रिलेटेड टू पाथ एस्टिमेट एंड अदर इज रिलेटेड टू MI, ओके. बट द इम्पॉर्टेंट थिंग इज मॉडिफिकेशन, मॉडल मॉडिफिकेशन मस्ट हैव थ्योरिटिकल कंसिस्टेंसी एंड इम्पेरिकल वैलिडेशन. अगर ये नहीं होता देन वी इट शुड नॉट बी अटेम्प्ट, ओके. तो देखिए इम्पेरिकल वैलिडेशन थे, फॉर दैट रीजन वी हैवेंट अटेम्प्टेड एनी स्पेसिफिकेशन, सर. फाइन, क्लियर, ओके. सो अब हम लोग इसमें रन क्या करने वाले हैं? वी हैव ऑलरेडी डिस्कस CFA, नाउ वी विल बी रनिंग स्ट्रक्चरल मॉडल. इसमें हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं. सो हाउ वी एग्जामिन द स्ट्रक्चरल रिलेशन मॉडल, उसी के आगे हम जाते हैं और इसको यूज करते हैं. यहाँ पे आप जितने भी सजेशन देखेंगे, ऑल दिस सजेशन हैज बीन डिस्कस अर्लियर ऑल्सो, ठीक? तो हम लोग मॉडल को रन करते, इज दैट ओके? फाइन, राइट? सो कंसेप्चुअली जितना पार्ट था दैट हैज ऑलरेडी बीन कवर्ड. नाउ वी आर रनिंग अ थ्योरेटिकल मॉडल जो एक्चुअल टाइम मॉडल है, एंड वी विल बी डिस्कसिंग दैट ऑल. दो, हम इसी में चेंजेस करके इसको वो बना सकते हैं और इसको सेव एस कर सकते हैं. हम यही करेंगे, फिर से पूरा रन करें, इसी में कर देते, थोड़ा टाइम सेव होगा. बोलिए, शुरू से करें? ऐसे जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमेशा दो आंसर्स आते हैं, ओके, राइट? चलिए, अब आपको दिख रहा है वी विल बी अ बिट फास्ट. वी गो टू व्यू, देन गो टू इंटरफेस प्रॉपर्टी, वी विल बी सेलेक्टिंग लैंडस्केप लीगल, राइट? देन वी विल बी सेलेक्टिंग कंस्ट्रक्ट एज वेल एज इंडिकेटर्स. यहां पर तो ज्यादा टेंशन नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी तीनों में क्या है, ओके, राइट? नाउ वी विल बी रोटेटिंग देम अ बिट. ओके, देन वी ड्रॉ, राइट? ओके, क्लियर है? चलिए हम नाम लिख दें, आपको थोड़ा ये लगेगा कि नाम. द फर्स्ट वन इज सपोज PU, सेकेंड वन इज PE, राइट? दिस वन इज INT, ओके.
Is that okay? Fine. We connect it with the data set. What was the name of the data set? Time. Right. We select INT1, INT2, INT3. देखते चलिएगा PU1, PU2, PU3, PE1, PE2, PE3. ओके डन. ठीक, फिर अब क्या बचा है? रुकिए रुकिए, ऑब्वियसली इसको थोड़ा सा ब्यूटीफाई करना तो हमसे रह गया. सो हम क्या करें, हमने बस सेलेक्ट की और सिमेट्री सेलेक्ट करा और इसको थोड़ा सा क्या कर लिया, अंदर ले आया. ओके ठीक है, क्लियर. इसके बाद हम लोग क्या करें, हमारे एरर टर्म्स बचे, राइट. सो वी गो टू प्लगइन्स एंड सेलेक्ट नेम एंड ऑब्जर्व वेरिएबल्स, राइट. सब एरर टर्म्स आ गए. अगेन डोंट बॉदर अगर आपके अलग टर्म्स आए, वो रैंडमली असाइन, राइट. मॉडल को रन करा दे. सिंस आईएनटी इज एन इंडोजेनस वेरिएबल, राइट, इससे पहले आईएनटी इंडोजेनस नहीं था. इन द मेजरमेंट मॉडल आईएनटी वाज नॉट इंडोजेनस, राइट. सो हमको क्या करना चाहिए कि देयर शुड बी, अब एरर टर्म यहां से सेलेक्ट करेंगे, ये क्या है, एड ए यूनिक वेरिएबल टू द एग्जिस्टिंग वेरिएबल, राइट. ये हमने सेलेक्ट किया. ठीक, इसको आप रोटेट कराना चाहें तो आप रोटेट भी करा सकते हैं, जहां पे रखना चाहें वहां रख लीजिएगा, जहां आपको अच्छा लगे. ओके ठीक, और इसको भी प्लग इन कर लिया, नेम अनऑब्जर्व वेरिएबल. ठीक, नाउ हम पुराने डायग्राम को रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, सो हम इसको सेव एज कर ले. किस नाम से कर ले, टैम टीएम, सॉरी टैम एसएम. एसएम मीन्स स्ट्रक्चरल मॉडल. ओके, सो वी हैव सेव दिस. नाउ आवर मॉडल इज कंप्लीट. क्लियर है सबको, बोलिए. गो टू एनालिसिस प्रॉपर्टी, गो टू एनालिसिस प्रॉपर्टी एंड इन द आउटपुट सेलेक्ट, सबकी जरूरत नहीं पड़ेगी एनीवे, ओके. कुछ हमने सेलेक्ट कर लिए. देखिए, मिनिमाइजेशन इज मस्ट, स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट आर मस्ट, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन शुड बी देयर, रेजिडुअल मोमेंट शुड ऑल्सो बी देयर, मॉडिफिकेशन इंडेक्सेस हम आपको बता चुके हैं उसके इंपॉर्टेंट फैक्टर, स्कोर वेट्स शुड बी देयर, कोवेरियंस हो या ना हो इट डजंट मैटर. ओके फाइन, ना समझ में आया सबको कर लीजिएगा. ठीक है, ओके फाइन, हो गया. बिफोर रनिंग सेव द मॉडल, आपने सेव कर लिया. एंड नाउ वी आर रनिंग द मॉडल, वी आर कैलकुलेटिंग द एस्टिमेट. पार्डन, इन द लास्ट स्टेप गो टू एनालिसिस प्रॉपर्टी, राइट, एंड देन गो टू आउटपुट, राइट. आप फोटोग्राफ कर लीजिए, राइट. इन इन द आउटपुट मिनिमाइजेशन हिस्ट्री इज ऑलरेडी देयर, पुट स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन, रेजिडुअल मोमेंट, मॉडिफिकेशन इंडिसेस, फैक्टर स्कोर्स वेट. ओके फाइन, शुड वी प्रोसीड, जल्दी करिए, बहुत सारा काम करना है, राइट. देन सेव द मॉडल,
then save the model, either save or save as, whatever you want. Then प्रेस दिस कैलकुलेट एस्टिमेट। ठीक, आपको चेक कैसे करेंगे ये एरो क्या होना चाहिए, दिस एरो शुड बी हाईलाइट, रेड होना चाहिए, और यहाँ पे मिनिमाइजेशन इज बीन, आपको दिख रहा है यहाँ पे देर आर टू मॉडल्स। कल हम लोगों ने करा था टैम सीएफए और आज हम लोगों ने करा टैम स्ट्रक्चरल मॉडल, क्योंकि हम उसी शीट पे करते जा रहे हैं। फाइन, आपको जो मॉडल सेलेक्ट करना है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, दोनों है आपके पास। फाइन, ओके। नाउ इफ यू प्रेस दिस रेड बटन, आपको क्या दिख गए, अनस्टैंडर्डाइज एस्टिमेट। आपको यहां पे जरूरत नहीं है, बिकॉज स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट एंड अनस्टैंडर्डाइज एस्टिमेट मिस्टर डैनियल, आई विल बी अगेन रिपीटिंग द मॉडिफिकेशन इन दिस इज, देर आर सर्टेन क्वेश्चन फ्रॉम ऑनलाइन पार्टिसिपेंट। एक्चुअली द मॉडिफिकेशन इन दिस इज इफ यू कनेक्ट एंड अ न्यू रिलेशनशिप देन द करस्पॉन्डिंग डिक्रीज इन द का स्क्वायर वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज E10, फॉर E10 प्रेस दिस पार्ट, राइट, दिस इज E10 के लिए आप लोग क्या करेंगे, प्रेस दिस, दिस इज एड अ यूनिक वैल्यू टू द एग्जिस्टिंग वेरिएबल एंड क्लिक ऑन INT। सो E10 मीन्स द एरर टर्म रिलेटेड टू द इंडोजेनस कंस्ट्रक्ट वुड बी देयर। ओके, दैट हैज ऑलरेडी बीन एक्सप्लेन। ओके, इज दैट ओके, राइट। सो दीज वैल्यूज आर देयर, दीज आर द अनस्टैंडर्डाइज वैल्यूज एंड दीज आर द स्टैंडर्डाइज वैल्यू। ठीक, हम लोग इसको डिस्कस नहीं करते हैं, वी डिस्कस इट थ्रू, राइट। एक्चुअली देयर इज नो चेंज इन दिस मॉडल। चेंज क्यों नहीं हुआ है, बिकॉज इट इज अ वेरी स्मॉल मॉडल। जो जो हमने कोरिलेशनल रिलेशनशिप डिलीट किया और साथ में क्या इंक्लूड कर दिया, देर आर टू डिपेंडेंस रिलेशनशिप और साथ में वी हैव इंक्लूडेड वन वन मोर एरर टर्म आल्सो। सो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम इज स्टिल 24, का स्क्वायर इज स्टिल द सेम, राइट। सिंस दीज वैल्यूज आर सेम, सॉरी, सो देर इज नो चेंज इन द मॉडल फिट, हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे, नेक्स्ट में डिस्कस करेंगे when we have some substantial change, is that okay, right? But the important thing is related to estimates. Okay, what was the TAM model, technology adoption theory kya thi, that intention to use can be determined by or may be determined by perceived usefulness and perceived ease of use. We establish hua ki nahi हुआ तो बताइए कैसे, दिस इज द इंपॉर्टेंट टेबल, बताइए वेदर द टाइम जो हम बोल रहे थे, दिस थ्योरी और दिस मॉडल हैज बीन एस्टैब्लिश्ड और नॉट, अगर ये हुआ है तो कैसे हुआ। ये सारे पी की वैल्यू से हमको मतलब भी नहीं है, मतलब कौन सा रिलेशनशिप सिग्निफिकेंट होना चाहिए, फ्रॉम PU टू INT, फ्रॉम PE टू INT। देखिए, वी हैव ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड द मेजरमेंट मॉडल, तो हमको बाकी से कंसर्न ही नहीं है, है कि नहीं, हम लोग मेजरमेंट मॉडल ऑलरेडी एस्टैब्लिश कर चुके हैं, सो देयर इज नो नीड ऑफ डिस्कसिंग द मेजरमेंट मॉडल अगेन। वी आर नाउ कंसर्न ओनली विद जस्ट मोमेंट, नाउ वी आर कंसर्न ओनली विद दीज टू रिलेशनशिप। ओके, मींस द रिलेशनशिप बिटवीन PU टू INT एंड PE टू INT इज सिग्निफिकेंट। आपको सिग्निफिकेंट दिखाई दे रहे हैं दोनों, राइट, ओके, ठीक। कोई और इंसाइट आप डेवलप कर पाए, ये इसको यहां से करिए, कोई और इंसाइट डेवलप कर पाए,
रिलेटेड टू टाइम, बोलिए। फॉर इंटेंशन टू यूज विच कंस्ट्रक्ट इज मोर इंपॉर्टेंट? पीयू, राइट। सो व्हेन पीपुल फाइंड इट यूजफुल देन दे आर मोर लाइकली टू गो टूवर्ड्स यूजिंग न्यू टेक्नोलॉजी। दो परसीव ईज ऑफ यूज इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, बट डेफिनेटली पीयू इज डोमिनेटिंग ऑन पीई। क्यों हम लोग ने करा? बिकॉज द स्टैंडर्डाइज कोफिशियंट एल आई ऑफ पी यू टू आई एन टी इज मोर देन पी टू आई एन। ओके फाइन, ओके। सो बाकी चीजें अब हम लोग मॉडिफिकेशन इंडिसेस वगैरह इसमें नहीं डिस्कस करते, वी विल बी डिस्कसिंग विद द नेक्स्ट ईयर, दैट इज एच पैड। वो बड़ा केस है और उसमें बहुत सारी पॉसिबिलिटीज। सो दिस इज अ प्रिलिमिनरी इंट्रोडक्शन ऑफ स्ट्रक्चर इक्वेशन मॉडलिंग कवरिंग बोथ सी एफ ए एज वेल एज थ्योरेटिकल मॉडल। एनी क्वेश्चन? यस, एनी क्वेश्चन? एक तरफ तो सिर हिलाया करिए, नो ये होता है, यस ये होता है। ऑनलाइन पार्टिसिपेंट, एनी क्वेश्चन? व्हाट कोफिशिएंट? दिस इज द बीटा वैल्यू ब्रॉडली, राइट। मींस इट इज द पाथ कोफिशिएंट दैट रिफ्लेक्ट द रेट ऑफ चेंज ऑफ आईएनटी विद रिस्पेक्ट टू पीयू इन द स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म, राइट। सो दीज कोफिशिएंट्स आर द It has already been written standardized regression weights, right? And in short, they are known as path coefficients. Okay. Heading is standardized path regression weights. Okay. So since this is okay, so now we are going for the next model. Fine. So let me discuss the case first. Just a moment. केस एक बार आप लोग जल्दी से फिर से कर लीजिए। ओके, दिस केस फ्रॉम, ये बुक आपसे शेयर ऑलरेडी की जा चुकी है, अ वेरी थॉरो बुक कवरिंग ऑल द मल्टीवेरिएट कॉन्सेप्ट, राइट। इट इज मल्टीवेरिएट डेटा एनालिसिस बाय हेयर, बेबिन, ब्लैक एंड एंडर्स। ओके, सो व्हाट वाज द केस इज, इसमें व्हाट इज द मेन कंसर्न? देखिए, देयर इज अ बिग बिग प्रॉब्लम विद द नंबर ऑफ मल्टीनेशनल कंपनीज, स्पेशली विद द आईटी कंपनीज, राइट। उसमें इटरेशंस आर वेरी हाई। इटरेशंस मींस नॉर्मली पीपल ज्वाइन वन कंपनी, आफ्टर सम टाइम दे ज्वाइन अनदर कंपनी। इट इज देयर फॉर ऑल ऑफ द कॉर्पोरेट सेक्टर, इवन टू द डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस ऑल्सो, इवन इन द टीचिंग ऑल्सो, अ पर्सन ज्वाइन एक्स इंस्टीट्यूशन देन मूव टू वाई इंस्टीट्यूशन, राइट। सो ऑब्वियसली फॉर एन इंस्टीट्यूशन देर आर टू कॉस्ट। नंबर वन, जब कोई पर्सन ज्वाइन करता है तो उसको ट्रेन करना पड़ता है, राइट। दैट इज नोन एज हायरिंग कॉस्ट। इंटरव्यू प्रोसेस करेंगे, वो सब करेंगे, इसके बाद उसको ट्रेन देंगे एज पर द कल्चर ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन। इसी तरह अगर पर्सन छोड़ भी देता है तो उसको एक्स्ट्रा पेमेंट करने पड़ते हैं, एंड देर आर सम लॉस टू द प्रोडक्टिविटी। सो देयर इज अ बिग बिग इश्यूज दैट इज रिलेटेड टू
लोग छोड़े या ना छोड़े। तो व्हाट वाज द ऑब्जेक्टिव? एच बैट इज इंटरेस्टेड इन डेवलपिंग अ मेजरमेंट मॉडल मेड अप ऑफ द कंस्ट्रक्ट दैट अफेक्ट्स एम्प्लॉयज एटीट्यूड एंड बिहेवियर टूवर्ड्स रिमेनिंग इन द ऑर्गेनाइजेशन और ज्वाइनिंग लिविंग द प्लेस। इज दैट ओके? फ्रॉम थ्योरेटिकल कंसिडरेशन और थ्रू दे हैव डेवलप्ड अ थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क फ्रॉम द लिटरेचर रिव्यू फ्रॉम टॉकिंग टू अ नंबर ऑफ पर्सन। उन्होंने कंसल्टेंट भी करे एंड कंसल्टेंट्स हैव सजेस्टेड अ मल्टीपल आइटम रिफ्लेक्टिव स्किल्स। ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एंड द इंडिकेटर्स आर बेसिकली फाइव कंस्ट्रक्ट्स आर बीइंग एग्जामिन। वन इज द जॉब सेटिस्फैक्शन, अदर इज ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट, नेक्स्ट इज द स्टेइंग इंटेंशन, नेक्स्ट इज द इन्वायरमेंटल परसेप्शन और लास्ट में क्या दे रखा है? एटीट्यूड टूवर्ड्स कोवर्कर। जॉब सेटिस्फैक्शन हैज फाइव इंडिकेटर्स एंड रिमेनिंग कंस्ट्रक्ट्स आर हैविंग फोर इंडिकेटर्स। इज दैट ओके? राइट। व्हाई दे आर बीइंग टर्म्ड एज कंस्ट्रक्ट? कोई आपसे पूछे जॉब सेटिस्फेक्शन को मेजर करो तो आप क्या डायरेक्ट मेजर कर पाएंगे? राइट। आपका ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट है कितना है, यू कैन नेवर मेजर। सो फॉर दैट पर्पस वी रिक्वायर सम स्केल। राइट। ठीक, इसमें सभी टर्म्स तो क्लियर ही है। जॉब सेटिस्फेक्शन इज क्लियर, ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट इज क्लियर, स्टेइंग इंटेंशन मीन्स पर्सन रुकेगा या पर्सन चला जाएगा, इन्वायरमेंटल परसेप्शन मीन्स जैसे लोग कहते हैं ना यहाँ पे लर्निंग एटमोसफियर है या लर्निंग एटमोसफियर नहीं है। राइट। हमको यहाँ अच्छा लग रहा है, यहाँ हमको अच्छा नहीं लग रहा, दैट इज द इन्वायरमेंटल परसेप्शन। एटीट्यूड टूवर्ड्स को वर्कर, जैसे आप ये कहते हैं यहाँ तो हमारे सब दोस्त है, तो अगर एटीट्यूड टूवर्ड्स को वर्कर अच्छा होता, पॉजिटिव होता, तो पर्सन की चांसेस है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में क्या करेगा, स्टे करेगा। राइट। तो दीज आर द डिफरेंट कंस्ट्रक्ट। इसमें हमको ये नहीं सोचना है कि किसको हमको क्या लेना है। देर आर सर्टेन हाइपोथेसिस, ये हमने कहा था, ये आप सोच के आइए। राइट। हाइपोथेसिस आपने देख ली। राइट। फ्रॉम दिस हाइपोथेसिस आपके सामने है, अपनी कॉपी में लिख लीजिए, कहीं पर भी नोट कर लीजिए, वी विल बी डिस्कसिंग दैट। इसमें कुछ एक्सोजेनस हैं और कुछ इंडोजेनस। आप आइडेंटिफाई करिए एक्सोजेनस कौन। एक्सोजेनस आइडेंटिफाई, ये आपको केस हमने ऑलरेडी दे दिया है। नहीं, व्हाट आर द एक्सोजेनस? एक्सोजेनस कंस्ट्रक्ट कौन है एज पर द हाइपोथेसिस? ये एक्सोजेनस है। कौन कौन? ईपी है, ईपी तो करेक्ट है, दूसरा एसी। राइट। ईपी एंड एसी ये आगे की डायरेक्शन में मूव करें, इनके साथ कोई नहीं है। सो ईपी एंड एसी आर द एक्सोजेनस कंस्ट्रक्ट। राइट। बाकी सब क्या है? इंडोजेनस। लास्ट इंडोजेनस कौन है? लास्ट इंडोजेनस, एंड दैट इज लॉजिकल ऑल्सो। पूरा पूरा केस किस पे बनाया गया है? स्टेइंग इंटेंशन। राइट। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा तो आप एक डायग्राम बना लीजिए, यू विल बी हैविंग एन आइडिया कि क्या हो रहा है। ओके। सो ये आपके पास है। नाउ वी आर मेकिंग अ डायग्राम फ्रॉम दिस। ओके। सो यस, ईपी एंड एसी आर एक्सोजेनस, दिस इज करेक्ट। ईपी एंड एसी, तो देखिए फर्स्ट हाइपोथेसिस क्या थी? ईपी इज कनेक्ट, ईपी इज कनेक्टेड टू जेएस। पहला क्या दे रखा है? ईपी इज रिलेटेड टू जेएस, ईपी इज रिलेटेड टू ओ सी। नेक्स्ट क्या है?
एसी इज रिलेटेड टू जेएस, एसी इज रिलेटेड टू ओसी, जेएस इज रिलेटेड टू ओसी, जेएस इज रिलेटेड टू ओसी, जेएस इज रिलेटेड टू एसआई एंड ओसी इज ऑल्सो रिलेटेड टू एसआई, राइट? सो ब्रॉडली किस तरह के डायग्राम की बात हो रही है? ईपी एंड एसी को हम यहां रख लें, इज दैट ओके? ठीक, नेक्स्ट सेट कौन सा आ रहा है? एसी एंड जेएस, सो दिस इज जेएस, और ये क्या हो गया? ओसी, ओके, क्लियर है? मतलब अभी तक कनेक्शन क्या है? ईपी इज रिलेटेड टू जेएस, ईपी इज रिलेटेड टू ओसी, एसी इज रिलेटेड टू जेएस, एसी इज रिलेटेड टू ओसी, उसके बाद नेक्स्ट क्या था? उसके बाद जेएस इज रिलेटेड टू ओसी, फिर क्या था? जेएस एंड ओसी आर रिलेटेड टू एसआई, इज दैट ओके? राइट, एंड देयर इज नो रीजन टू बिलीव अनलेस एग्जामिन दैट ईपी एंड एसी वोंट बी रिलेटेड, इज दैट ओके? ठीक, यहां पे क्या लगेगा? एरर टर्म लग जाएंगे, राइट? बिकॉज दे आर द इंडोजेनस कंस्ट्रक्ट, फाइन, ओके। सो दिस इज द डायग्राम जो हमको करना है। अब एक्चुअली हमको करना क्या चाहिए था? कितने बजे ब्रेक करोगे? 2:30 आ गया, उसके बाद थोड़ी, राइट? एक्चुअली हमको करना क्या चाहिए था इससे पहले? ये तो हमने कौन सा मॉडल बना दिया, राइट? उससे पहले हमको करना क्या चाहिए था? अब आप लोग करिए, इन इन छेयों के बीच में क्या होना चाहिए और हमको क्या करना था? ईपी में कितने हैं? चार, एसी में चार, जेएस में, राइट? सो हमको, जैसे मान लीजिए आपने ईपी लिया, तो ईपी में कितने आने चाहिए थे? कहीं पे आपने जेएस ले लिया, सो जेएस में फाइन, क्लियर है? तो फर्स्ट वी रन द मेजरमेंट मॉडल, उसके बाद हम क्या करेंगे थ्योरेटिकल मॉडल। चलिए शुरू करिए, बनाना शुरू करिए। नाउ डेफिनेटली इन दिस केस यू विल बी रिक्वायरिंग अ बिगर ड्राइंग बोर्ड, राइट? सो उसको हम लोगों ने क्या कर लिया? ओके, ड्राइंग बोर्ड इज देयर, फाइन। सबसे पहले हम क्या करेंगे देखते चलिए, वी सेलेक्ट द डेटा फाइल। सो व्हाट इज द डेटा फाइल? डेटा एच बैट सेम, राइट? द डेटा फाइल इज एच बैट सेम, हो गया, ओके। अब आप एक एक करके चलिए, फर्स्ट इज ईपी, ईपी में कितने हैं?
ईपीएससी हो गया, फिर जेएस 5, ओके, फाइव कंस्ट्रक्ट्स वी हैव क्रिएटेड, हो गए ठीक। नाउ वी कैन ने सॉरी वी कैन नेम देम। फर्स्ट नेम क्या था? ईपी। नेक्स्ट इज एसी। नेक्स्ट फोर वाला क्या था? फोर था ओसी। फाइव वाला, हाँ ये था एसी था ना, एसी। फाइव वाला था जेएस और लास्ट वाला था एसआई। ओके डन, बोलिए। बस एक पे आपको केयरफुल रहना है कि जेएस के फाइव पे, अदरवाइज किसके हैं। ठीक, नाउ द फर्स्ट थिंग इज वी शुड कनेक्ट इट विद द, हम किससे कनेक्ट कर दें? वेरिएबल से। किसी भी सीक्वेंस में लेके करते चलिए। फर्स्ट इज JS1, सो सिलेक्ट JS1 ड्रॉप हियर। OC1, सिलेक्ट OC1 ड्रॉप इट हियर। सिलेक्ट OC2 ड्रॉप इट हियर। सिलेक्ट EP1 ड्रॉप इट हियर। सिलेक्ट OC3 ड्रॉप इट हियर। सिलेक्ट OC4 ड्रॉप इट हियर। सिलेक्ट EP2 ड्रॉप इट हियर। सेलेक्ट EP3 ड्रॉप इट हियर। देन सेलेक्ट AC1 ड्रॉप इट हियर। देन सेलेक्ट EP4, देन JS2, देन JS3, AC2, SI1, JS4, SI2, JS5, AC3, SI3, AC4, देन SI4, हो गए सब ठीक। अदर वेरिएबल्स विल बी यूज फॉर सम अदर पर्पस, उसको इग्नोर कर दीजिए। फाइन, ओके, सेव कर लेते इजी रहेगा। तो इसको हम लोग सेव कर रहे हैं विद द नेम एच बैट सी एफ ए, राइट। एच बैट सी एफ ए से सेव कर लिया। फाइन, क्लियर है? ओके अब देखिए, क्योंकि आपको इन सबके बीच में एरोस ड्रॉ करने हैं, तो थोड़ा सा इसको हम अपने हिसाब से सेट कर लेते हैं। ठीक, अब आप लोग देख लीजिए कैसे सेट करते हैं। हियर वी हैव द ऑप्शन ऑफ रोटेट द इंडिकेटर। तो ये दोनों तो ठीक है, ऊपर की तरफ है, इसको हम क्या कर दें? नीचे की तरफ कर दें। और इन दोनों को क्या कर दें? फाइन, क्लियर। और अगेन हम लोग क्या करें, क्योंकि थोड़ा सा स्पेस हमारे ड्राइंग स्पेस के, सॉरी, हमारे ड्राइंग इसके स्पेस के बाहर चला गया, तो इसको हम थोड़ा सा अंदर ले आते हैं।
ठीक है, ओके फाइन। नाउ हमको क्या ड्रॉ करना है? नहीं, एरर बाद में कर लेंगे। वी रिक्वायर द को वेरिएबल्स, राइट। सो आप लोग क्या कर लीजिए, यूज दिस फिंगर दैट इज सेलेक्ट एटलीस्ट वन ऑब्जेक्ट एट ए टाइम, और सबको क्या हाईलाइट कर दीजिए, ऑल कंस्ट्रक्ट शुड बी मेड एक्टिव। सभी कंस्ट्रक्ट एक्टिव हो गए, आपने ब्लू देखा कि नहीं? देन गो टू प्लगइन्स, प्लगइन्स में वी ड्रॉ कोवेरियंसेस, ठीक है, राइट। इसको आपको अगेन थोड़ा सा ब्यूटिफाई करना है, तो इसमें ले लीजिए चेंज द शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट, राइट। सेलेक्ट चेंज द शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट, और किसी एक को सेलेक्ट करके, सबको सेलेक्ट की जरूरत नहीं है, एक को सेलेक्ट करके आप क्या कर लीजिए, ओके फाइन। एंड यूज डी सेलेक्ट ऑल, ये डी सेलेक्ट हो गया, देन गो टू प्लगइन्स एंड क्लिक नेम अनऑब्जर्व वेरिएबल्स, और इसको फिर से सेव कर, ओके। इफ यू रिक्वायर टचअप तो टचअप से थोड़ा कर लेंगे, तो ये सब जो एरोज होते हैं वो थोड़े से अच्छे हो जाएंगे, वो आप कर लीजिए। कौन सा? अनसेलेक्ट, अच्छा अनसेलेक्ट का, राइट। दिस इज अनसेलेक्ट बिकॉज दिस इज अ सिंगल विंडो, सेलेक्ट वन, सेलेक्ट ऑल, एंड दिस इज डी सेलेक्ट ऑल ऑब्जेक्ट्स। द बेस्ट थिंग इज पुट योर कर्सर ऑन द डिफरेंट बटन्स, डोंट क्लिक, सो यू विल बी गेटिंग द डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट बटन। हो गया, टाइम टू टाइम सेलेक्ट करते चलिएगा, ओ सॉरी सेव। नाउ गो टू एनालिसिस प्रॉपर्टी, जस्ट बी श्योर दैट मैक्सिमम लाइक्लीहुड शुड बी देयर, राइट। देन गो टू आउटपुट, क्लिक मिनिमाइजेशन हिस्ट्री, स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन, मॉडिफिकेशन इंडिसेस एंड रेसिडुअल एंड फैक्टर स्कोर वेट्स। मिनिमाइजेशन हिस्ट्री, स्टैंडर्डाइजेशन एस्टिमेट, स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन, देन रेसिडुअल मोमेंट्स, मॉडिफिकेशन इन इंडिसेस, राइट, एंड फैक्टर स्कोर वेट्स। ठीक, आप चाहें तो कोरिलेशन ऑफ एस्टिमेट्स भी कर सकते। फाइन, देन प्रेस सेव। इज दैट ओके? डन। एंड देन गो टू कैलकुलेट एस्टिमेट एंड प्रेस। रेड एरो इज देयर, मीन्स हम लोग का सक्सेसफुली रन हो गया। एंड हियर वी हैव मिनिमाइजेशन इटरेशन 9, मिनिमम वॉज अचीव, राइटिंग आउटपुट काई स्क्वायर वैल्यू इज 240, राइट। अर्लियर व्हाट वॉज द काई स्क्वायर वैल्यू?
यहाँ पे काई स्क्वायर वैल्यू इज 242 थी, यहाँ पे 240 है, नियर अबाउट 5.5 टाइम्स, राइट। वॉट आर द रीजंस, लेट अस चेक द डेटा साइज। डेटा साइज कितना है? 400। तो डबल द डेटा साइज क्लास, डबल द डेटा साइज, बट वाई दैट वैल्यू इज सो हाई, बिकॉज दिस इज ए कॉम्प्लेक्स मॉडल। आपको लग नहीं रहा कितना कॉम्प्लेक्स मॉडल है? वी हैव फाइव इंडिकेटर्स एंड 21, सॉरी वी हैव फाइव कंस्ट्रक्ट एंड 21 इंडिकेटर्स। पहले हमारे पास सिर्फ तीन कंस्ट्रक्ट थे और 9 इंडिकेटर्स थे। सो विद इंक्रीज ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी काई स्क्वायर वैल्यू इंक्रीजेस, सैंपल साइज हैज ऑल्सो इंक्रीज, सो दैट्स वाई वैल्यू ऑफ काई स्क्वायर गॉट इंक्रीज। ओके, इसको कंप्लीट करिए, फिर ब्रेक के बाद इसको हम लोग डिस्कस करें। सो वेलकम बैक। सो दिस इज आवर मॉडल। बिकॉज ऑफ चेंज ऑफ वर्जन देयर मे बी सम डिफरेंसेस, डोंट वरी अबाउट दैट। एंड रिलेटेड टू द डायग्राम मीन्स द शेप एंड द साइज ऑफ द डायग्राम, द ओनली इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इट शुड बी सॉल्व, राइट। एंड सिंस दिस डायग्राम कैन बी कॉपीड टू द रिसर्च पेपर्स और द रिसर्च थीसिस पेजेस ऑल्सो, सो दैट्स वाई आई मेंशन दैट इट शुड लुक्स गुड टू द आई, राइट। अदरवाइज इट वोंट हैव एनी सच इश्यूज। एंड इफ यू आर गेटिंग सम डिफरेंट डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, इट मीन्स आइदर सम इंडिकेटर्स आर बींग लेफ्ट और सम रिलेशनशिप आर बींग लेफ्ट। Why I am using the word left? Because the CFA model is a saturated model, right? So approximately all type of relationship is there when we are considering this. Okay, so this is the output that we obtain. Now here, let us discuss this output. We go to view text. Now as you see here, chi square is further high, right? And obviously degree of freedom will also be high because we are having a large sample size. So the p value is 0.002. Obviously this is a low p value, right? So how you justify this? You can say that it is expected because we are having a very large sample size as well as our model is complex in nature. Okay. So the first thing, I am just repeating the steps that we have discussed earlier also, right? And do remember that the role of CFA is just to validate the measurement model, means whether we should go to theoretical model or not, otherwise not that much use. Yes, it is important in that sense. Is a particular relationship between the construct and the indicator is insignificant or very low, so that can be deleted. That can be deleted or that may be deleted. So first we check the model fit. So as expected, chi square value is significant, which gives the impression of model is not valid. Validity pe doubt kar raha hai. But it is expected because we are having a very large sample size, that is 400. So the, what is the first thing? What is the normed chi-square value? 1.342, right? And the thumb rule is it should be less than 3 or it should be less than 5. So this is well within that limit. So it gives the OK sign, right? आपको याद है जो हम लोगों ने कल गुडनेस ऑफ फिट डिस्कस किए थे? द फर्स्ट वन वॉज काई स्क्वायर वैल्यू, आफ्टर दैट वी डिस्कस सीक्वेंस में भी चेंज, आफ्टर दैट वी डिस्कस नॉर्म्ड काई स्क्वायर। नॉर्म्ड काई स्क्वायर इज द रेशियो ऑफ काई स्क्वायर बाय द डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, राइट। आफ्टर दैट वी कंसिडर द एब्सोल्यूट फिट इंडेक्स। तो फॉर एब्सोल्यूट फिट इंडेक्स वी take up GFI. What is the value of GFI? 0.947, very close to 0.95. Fine. And what is the RMSEA value? 0.029. 0.029 is well below
the limit of 0.05. Fine. And this P close is greater than 0.05, that is required. Fine. So, jo aapne kal jahan pe note kiya, to we are just repeating that with this value. Fine. Clear hai sabko? So, this is related to absolute fit index. Iske baad we discuss the incremental fit index. There are three values, NFI, TLI and CFI. So, that is there in the baseline comparison. Right? So, in the baseline comparison, as you see, NFI 0.946, very close to 0.95. TLI is 0.983. Right? Obviously, higher than 0.95. But if you don't want to put everything, aap bahut bada research paper to nahi likhenge na, right? So, you should put only CFI. And what is the value of CFI? Right? Which is above the desired. Okay? H is odd. Whenever you write the output, don't use very strong word. Because they are the heuristic measures. And all these values are actually the thumb rule only. Okay? So, aap bahut strongly na likhe. Aap ye likhe ka, it is greater than the value that is desired, is type ke word use karne chahe. Right? Jab aap 0.05 ka concept use karte hain, testing of significance ka, to uski language may be different. Lekin isme, they are the heuristic measures, we testing nahi kar rahe hain. So you should be writing a bit soft. Fine? Okay. After that, we go for the parsimony fit index. Here, AGFI value is 0.932, good value. And PNFI value is 0.806, so that can be taken as a higher value. Okay. And independently, ye itni important bhi nahi hoti hai because here we are comparing with the competitive model. Is that okay? So, there are no issues as such model fit is concerned. Obviously, it may be improved, but in its absolute sense also, it appears to be good. Okay. So, next step mein hum kisko check kar rahe hain? Estimates. We check estimates. All the relationships are, bataiye pehle ke hisab se, all the relationships are significant. It means all the indicators are heavily loaded or significantly loaded to constructs. Ye humne kaise examine kiya? All are having values below 0.05. Right? 3 stars ka matlab 0.001 hai. Agar 3 stars nahi bhi hote, if the value is below 0.05, that is acceptable. Lekin agar kisi case pe maan lijiye, this relationship from JS to JS4, it comes out to be insignificant. 0.05 se badi aati. So, aapko kya suggestion mil raha tha? You can consider deletion of relationship from JS to JS4. Fine. Lekin isme aisa kuch nahi ho raha hai. Okay. Right. Next, humko kya check karna hota tha isme? Humko uski standardized estimate check karne hote the. And those values should ideally be greater than 0.7. Right. So, yahan pe aap dekh rahe hain, kuch values 0.7 se badi nahi hai. अब अगर आप कंसीडर करें तो कौन सी वैल्यू को हटा सकते हैं? OC2, OC1. Though this is above 0.5, लेकिन relatively low है. तो हम ऐसा suggest नहीं करें कि you should delete. But एक possibility हो सकती है, you can consider deletion of OC2, OC1. Okay? आप सोच सकते हैं? Otherwise, और अगर ये फर्दर यू कंसीडर तो किसको सोच सकते हैं? OC2 0.657. ठीक है, मतलब देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल कि हमको हटाना या नहीं हटाना, बट यू मे कंसीडर द डिलीशन. ओके, तो ये तो हमने एक बार ब्रॉडली डिस्कस करा, बट अगेन कमिंग बैक टू द वैलिडिटी पार्ट, हम लोग ने पूरा पूरा यूनिट आज डिस्कस किया था, दैट वाज कन्वर्जेंट वैलिडिटी. राइट,
सो रिलेटेड टू द कन्वर्जेंट वैलिडिटी, आपको याद है पहला टर्म क्या था कि फैक्टर लोडिंग शुड बी ग्रेटर देन 0.05 और 0.7, दैट पॉइंट वी हैव डिस्कस। इसके बाद नेक्स्ट वैल्यू हम लोग को डिस्कस करनी थी, एवीई शुड बी ग्रेटर देन 0.7। एवीई कैसे निकाला गया था? सिग्मा एल आई स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन। तो आप निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं? जैसे आप ईपी के लिए लीजिए, तो ईपी के लिए आप कौन कौन से टर्म्स यूज कर रहे हैं? 0.692 स्क्वायर प्लस 0.803 स्क्वायर, इसको आप यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो जस्ट टू एक्सप्लेन, हम आपको एक एक्सेल पे एक को लेके आपको बता देते हैं। नहीं, सपोज यू आर कंसीडरिंग कंसीडरिंग एवरेज वेरियंस एक्सट्रैक्टेड ऑफ ईपी। सपोज यू वांट टू कंसीडर एवरेज वेरियंस एक्सट्रैक्टेड ऑफ ईपी। ओके, सो देयर आर फोर टर्म्स, ये वैल्यूज है। सो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, आपको इनको मल्टीप्लाई करना है, उसी से मल्टीप्लाई करना है या स्क्वायर करना है, एंड देन उनको ऐड करके एन से डिवाइड करना है। तो हम एक एक्सेल का फॉर्मूला ये लगा दे रहे हैं, सम प्रोडक्ट, आप अदरवाइज भी चेक कर सकते हैं। सो व्हाट आर द वैल्यूज एंड डिवाइडेड इट बाय 3, कितना आ गया? 0.80। दिस इज अब 3 तो है, अच्छा 4 है, सॉरी, डिवाइडेड बाय 4, तो 0.601। इट इज, दो इट इज बिलो एज कंपेयर टू द प्रीवियस एग्जाम्पल बट अबव 0.5। ओके, क्लियर है? सो इन दैट वे यू कैन चेक एवीई ऑफ ईपी, एवीई ऑफ ओसी, एवीई ऑफ जेएस एंड सो ऑन, आप कर लेंगे। ओके, राइट। नेक्स्ट इज रिलेटेड टू रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी में हम लोगों ने क्रॉच बैक अल्फा किया था। इफ यू वॉन्ट टू रन क्रॉच बैक अल्फा, आई एम जस्ट रिपीटिंग, गो टू एनालाइज, देन गो टू स्केल, देन गो टू रिलायबिलिटी एनालिसिस, एंड वी आर चेकिंग फॉर ईपीज। तो आप जहां जहां ईपीज आ रहे हैं उनको ले लीजिए। ओके, सो वी हैव सेलेक्टेड ऑल ईपीज, 4 ईपीज थे। एंड व्हाट इज द रिलायबिलिटी क्रॉस बैक अल्फा वैल्यू? 0.847, व्हिच इज ग्रेटर देन 0.06, सो दिस इज एक्सेप्टेबल इन नेचर। इज दैट ओके, क्लियर है? नाउ द सेकेंड वन दैट इज रिलेटेड टू कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी। वी ऑलरेडी हैव ईपीज, ईपीज हमारे पास ऑलरेडी है, एंड रिलेटेड टू एरर एस्टिमेट्स, एरर एस्टिमेट्स यहाँ पे हम लोगों ने करे हैं। जस्ट ए मोमेंट, यस, दीज आर द एरर एस्टिमेट्स। एरर एस्टिमेट्स आप चेक कर सकते हैं, द एरर एस्टिमेट्स फॉर ईपीज आर कौन कौन से हैं? E1, E2, E3, E4, ये है एरर एस्टिमेट्स। सो हियर वी कैन कंसीडर द एरर एस्टिमेट्स, ये वैल्यूज दे रखे हैं। यू कैन हैव E1, E2, E3, E4, ये आपको वैल्यूज दे रखे हैं। यू कैन पुट दैट इन द कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी फॉर्मूला एंड चेक वेदर दैट वैल्यू इज ग्रेटर देन 0.7 और नॉट। अगर नहीं होगा तो यू कैन राइट अ कमेंट कि दैट अदर थिंग्स आर ओके बट हियर कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी फॉर दैट फैक्टर इज अ बिट डाउटफुल। ओके, कोई भी डिसीजन एक पे नहीं ले ले, एंड इट इज नॉट एट ऑल रिक्वायर्ड दैट एवरी थिंग शुड बी फुलफिल्ड। ओके, क्लियर हो गया सबको? फाइन, राइट। सो इन दैट वे यू कैन चेक द रिलायबिलिटी ऑल्सो। आप चाहें तो एक कर भी सकते हैं प्रैक्टिस, जैसे हमने आपको बताया था, यू कैन हैव दिस फॉर्मूला। तो जैसे हम लोगों ने ये ईपीएस का एलआई करा है,
सो अगर हियर इफ वी वांट कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी राइट, वी वांट द कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी, तो एक तो आप ले लीजिए एलाइस का सम। एलाइस के सम के लिए ये सम आ गया, ओके राइट, और साथ में ई आईस का सम, तो ई आईस के लिए यू रिक्वायर द टेबल, आप इसको कहीं पे पेस्ट कर दीजिए। हमको कौन कौन से ई आईस चाहिए? ई वन, ई टू, ई ई फोर। ये चाहिए, सॉरी इसका फॉर्मूला ही लगा देते हैं। ये हमारे ई आई है, इसमें आप फॉर्मूले से इसको चेक कर सकते हैं। इट मे बी पॉसिबल दैट वैल्यू शुड बी रिलेटिवली लो, ओके ठीक है। तो इसमें इफ यू पुट द फॉर्मूला देन यू कैन, है आपको फॉर्मूला लिखा हुआ है, आप स्क्वायर करके यू कैन सम कैसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसका स्क्वायर अगर आपको करना है तो क्या हो जाएगा, दिस इंटू दिस, ये स्क्वायर हो गया। अब आपको ये फॉर्मूला चाहिए कंस्ट्रक्ट रिलायबिलिटी का, व्हाट वाज द फॉर्मूला, फर्स्ट था इसका स्क्वायर, सो वी हैव ऑलरेडी सेलेक्टेड द वैल्यू, डिवाइडेड बाय किससे करना था, दिस प्लस एरर था, वैल्यू कितनी आ रही है 0.74, तो दिस इज ग्रेटर देन 0.7 राइट। अगेन इट माइट बी पॉसिबल दैट फॉर अ पर्टिकुलर केस वैल्यूज मे बी लेस, सो जस्ट रिपोर्ट कि वो वैल्यू लेस है, इसमें कोई देर इज नो पॉइंट ऑफ हेजिटेशन, यू कैन चेंज यूज द वैल्यूज राइट। ऑल मेजर्स शुड सेटिस्फाई, इट इज नॉट ऑलवेज द केसेस, क्लियर। आपको एक्सेल नहीं यूज करना, आप मैनुअली कैलकुलेट कर लीजिए, इसमें कोई इश्यू नहीं, फाइन। सो इन दैट मैनर वी हैव डिस्कस ब्रॉडली रिलेटेड टू सीएफए। एनी क्वेश्चन? अब हम लोग ने सीएफए के दो केसेस कर लिए, एक टाइम कंप्लीट और दूसरा क्या था, एच पैट राइट। सो इफ एनी इश्यू इज देयर रिलेटेड टू सीएफए, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं राइट। क्या क्या क्लियरिटी होनी चाहिए, गुडनेस ऑफ फिट इंडिसेस जो हम लोगों ने लिया था, कन्वर्जेंट वैलिडिटी, इसके बाद जैसे आपको हमने बताया था एवीई, एवीई भी निकाल सकते हैं फॉर द डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी, ऑलरेडी हम लोगों ने एक का एवीई निकाल लिया, यू कैन कैलकुलेट फॉर द अदर वन, एंड स्क्वायर्ड कोरिलेशन, कोरिलेशन वैल्यूज आर देयर, उसको स्क्वायर करेंगे यू विल बी, यू कैन चेक दैट एवीई वैल्यूज आर ग्रेटर देन द स्क्वायर्ड कोरिलेशन। जस्ट टू शो यू, वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड एवीई ऑफ ईपी, आप बाकी का भी एवीई कैलकुलेट कर लेंगे। मान लीजिए आपने ईपी का कैलकुलेट किया और ओसी का कैलकुलेट करा राइट, सो आपको फॉर कन्वर्जेंट, सॉरी फॉर डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी क्या चेक करना है, एवीई ऑफ ईपी एंड एवीई ऑफ ओसी शुड बी ग्रेटर देन द स्क्वायर ऑफ 0.497, चेक हो जाएगा एंड एक्सपेक्टेड भी है। देखिए अभी हम लोगों ने जो कैलकुलेट करा उससे एक का कितना एवीए आया, ईपी का 0.60 आया है, दूसरे का भी इसी के आसपास हो गए ब्रॉडली, और इसका स्क्वायर कितना होता है, 0.497 का स्क्वायर करेंगे तो 0.25 के आसपास आएगा, ऑब्वियसली दीज टू वैल्यूज आर ग्रेटर देन 0.25, हो जाएगा, बोलिए राइट, इज दैट ओके। सो दिस इज
इसके बाद फेस वैलिडिटी एंड नोमोलॉजिकल वैलिडिटी, ये आप कहाँ से एग्जामिन कर लेंगे? फ्रॉम द लिटरेचर। इसके लिए हमको इसकी कोई जरूरत नहीं, तो लिटरेचर तो सपोर्ट में है ही, क्योंकि एवरीथिंग इज बीइंग देयर फ्रॉम देयर। फाइन, नाउ दो दैट इज नॉट रिक्वायर्ड, बट लेट अस डिस्कस वेदर वी कैन इम्प्रूव द गुडनेस ऑफ फिट और नॉट। किसके थ्रू करेंगे? मॉडिफिकेशन इन डिसीज के थ्रू। ओके, सबसे अट्रैक्टिव सजेशन कौन सा है? E7 and EP 13 वैल्यू है कि नहीं है? तो E7 एंड EP, लेट अस चेक। E7 and EP तो करना चाहिए, बिकॉज इफ यू डू दिस प्रॉब्लम क्या आ जाएगी? क्रॉस लोडिंग हो जाएगी, कंजेनेटिक कॉन्सेप्ट इज नॉट देयर। फाइन, क्लियर है सबको? आफ्टर दैट गो टू रिग्रेशन वेट्स। इसमें कभी कभी इंटरेस्टिंग सजेशन मे बी देयर, कोई जरूरी नहीं है। अच्छा, आप एरर्स के हिसाब से सोचिए, एरर्स के हिसाब से कौन सी वैल्यू इंपॉर्टेंट है? एरर्स का एरर से कनेक्शन। E3 and E4 है कि नहीं है? हाईएस्ट वैल्यू है आपको दिखा, E3 and E4। E3 and E4 बिलोंग्स टू सेम, राइट? तो दे शुडेंट बी अटेम्प्टेड, दे मे नॉट बी अटेम्प्टेड, लेकिन अगर इफ वी अटेम्प्ट ऑल्सो देयर वोंट बी एनी हेवन फॉल, कोई पहाड़ नहीं टूटेगा। बट इफ यू वॉन्ट टू डू, तो आप क्या कर सकते हैं? मान लीजिए आपने काई स्क्वायर वैल्यू को डिक्रीज करना चाह रहे हैं, तो आप क्या ले सकते हैं? आपने ये एरो ले लिया और इसको क्या करा, इज दैट ओके? क्लियर? क्योंकि सजेशन क्या था कि E3 and E4, एट प्रेजेंट वी डोंट हैव एनी पाथ फ्रॉम E3 to E4, एंड व्हाट वाज द सजेशन फ्रॉम मॉडिफिकेशन इंडिसेस? हमने कहां से पिक किया है? ये हमने पिक किया है बिकॉज दिस इज ए हाई मॉडिफिकेशन इंडिसेस। सो व्हाट वाज द सजेशन? दैट इफ वी कनेक्ट E3 and E4, देयर विल बी अ डिक्रीज ऑफ 7.7 इन द काई स्क्वायर वैल्यू। क्लियर? ये लॉजिकल है, क्योंकि हमने, इट इज जस्ट फॉर द डिमोन्स्ट्रेशन किया, इफ यू वॉन्ट टू डू फाइन। अब क्योंकि हम लोगों ने ऐसा चेंज कर दिया है, सो आई एम सेविंग दिस मॉडल अगेन, जस्ट टू डिफरेंशिएट, आई एम सेविंग दिस मॉडल अगेन। वी गो टू फाइल एंड सेव एज, इसका नाम क्या दे दें? टैम CFA, क्योंकि हम ऑलरेडी एक बार कर चुके हैं एंड वी डोंट वॉन्ट टू ओवर राइट, तो हमने उसको क्या दे दिया? टैम CFA 2 दे दिया। फाइन, ओके, क्लियर? आपको याद है पिछली बार की काई स्क्वायर वैल्यू कितनी थी? आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा, 240, एंड डिग्रीज ऑफ फ्रीडम आर 179। आपके पास नोटेड डाउन है 240 एंड डिग्रीज ऑफ फ्रीडम 179, इज दैट ओके? आप यहां से भी चेक कर लीजिए, टू 40.137 एंड डिग्रीज ऑफ फ्रीडम आर 179, आपको दिख रहा है? जस्ट नोटेड डाउन, ये किसका है? एच बैट CFA का है। फाइन, हमने HBAC CFA 2 कर लिया, इसको सेव किया, एनालिसिस प्रॉपर्टी एज इट इज रखी और इसको रन करा दिया। ठीक, वैल्यूज कितने आ गए? 22 वैल्यूज इज, वैल्यूज कितनी हो गई है? 2 to 5.389।
पहले कितनी थी, इसने और भी कुछ डिक्रीज किया, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में भी चेंज हो गई होंगी, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम एक बढ़ गई। सो क्योंकि काई स्क्वायर वैल्यूज आर डिक्रीज, तो इफ यू गो फॉर द मॉडिंग मॉडल फिट, ये सभी वैल्यूज पार्शियली क्या हो रहे हैं, कम हुई है कि नहीं। देखिए सी मीन डिवाइडेड बाय डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कम हो गया है, GFI पहले 0.945 था, कितना हो गया 0.95 हो गया। RMSEA 0.27 था, अच्छा ना 29 था। तो ये फर्दर डिक्रीज हुआ है, इज दैट ओके, राइट। सो इन दैट वे यू कैन चेक वेदर देयर इज, CFI पहले कितना था, ये कम हुआ है, 0.98 था, तो 0.989 हो गया है, फाइन राइट। सो देयर इज एन इंप्रूवमेंट ऑन द ओवरऑल मॉडल बाय ए सिंगल चीज, फाइन क्लियर है। सो इट ये यहां पे रिक्वायर्ड नहीं था, बट व्हेन इट शुड बी अटेम्प्टेड, सपोज यू हैव रिटन द रिसर्च पेपर और उसपे जो हमारी वैल्यूज आ रही है रिलेटिवली लो आ रही है, तो कई बार एडिटर आपको वापस भेज देगा, राइट। सो इस टाइप के चेंजेस जो हार्मफुल नहीं है, व्हाई इट इज नॉट ए हार्मफुल, बिकॉज देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज ऑन द कॉन्सेप्ट, हमने कोई इधर उधर कनेक्शन नहीं करा है, फाइन। सो इट कैन बी अटेम्प्टेड, इज दैट ओके, राइट। ये हम लोग सेकेंड पार्ट डिस्कस कर रहे हैं व्हेन वी इंप्रूव द मॉडल। आपको याद है पहला कंफर्मेशन था, दूसरा क्या था इंप्रूविंग द मॉडल, तीसरा क्या था सजेस्टिंग अ न्यू मॉडल। तो ये हम लोग सेकेंड एंड थर्ड पार्ट वी आर डिस्कसिंग नाउ। अगेन इफ वी गो फॉर द मॉडिफिकेशन इन डिसीज, एक बार इसको चेक कर लीजिए, कोई बड़ी वैल्यू, सबसे द बिगेस्ट वैल्यू वॉज OC एंड AC1, इसको आपको देखने की भी जरूरत नहीं है, क्यों नहीं जरूरत है, इट इज सजेस्टिंग अ क्रॉस लोड, राइट। इट मे बी पॉसिबल इफ वी आर कंसीडरिंग द स्ट्रक्चरल मॉडल, उसमें इस टाइप की रिलेशनशिप हो सकती है, बट यहाँ पे ऐसी रिलेशनशिप सोचने का कोई जरूरत नहीं है और पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी एवरीथिंग इज कनेक्टेड विद एवरीवन, राइट। सो एक्चुअली मॉडिफिकेशन इन डिसीज मेक नो सेंस यहाँ पे हम इस तरह का कनेक्शन करें, ऑलरेडी कहीं ना कहीं से। देखिए व्हाट वाज द सजेशन, किसको कनेक्ट करने को बोलना, कौन सा OC3, हाईएस्ट वैल्यू कहाँ पे है, ये OC2 to AC1। सो इफ वी कनेक्ट OC2 to AC1, देर इज नो नीड, क्योंकि ऑलरेडी OC और AC आपस में ऐसे भी तो कनेक्टेड है कि नहीं, राइट। सो अगर हम कर देंगे तो वैल्यूज तो हमारी कम हो जाएंगी, बट देर इज नो लॉजिकल जस्टिफिकेशन व्हाई यू हैव कनेक्टेड द इंडिकेटर ऑफ टू डिफरेंट कंस्ट्रक्ट, और थोड़ा सा उस पर भी चैलेंज हो जाएगा, राइट। सो वी शुडंट अटेम्प्ट दिस, यहां तक क्लियर हो गया सबको, फाइन। अब नाउ आइदर यू कैन रन द एनालिसिस ऑन टाइम CFA2 और यू कैन यूज द प्रीवियस मॉडल, हो गया सो इसको फॉर द टाइम बीइंग हम क्रॉस कर देते हैं, सॉरी सब कुछ ही क्रॉस हो गया, एक मिनट गलत हमने किया था। वी गो टू एनालाइज, एंड वी आर यूजिंग टाइम CFA, सॉरी यू आर वी आर यूजिंग HBAD CFA, ओके। सो एवरीथिंग रिलेटेड टू CFA इज बिंग डिस्कस, ओके। एनी क्वेश्चन, मॉडिफिकेशन इन डिसीज इज क्लियर, अगेन दिस इज नॉट हार्ड एंड फास्ट, जो आपको दिख रहा है वो आप अटेम्प्ट करें, यू मे और यू मे, बट वॉट एवर यू डू यू शुड हैव सम जस्टिफिकेशन रिलेटेड, फाइन ओके। सो शुड वी अटेम्प्ट द थ्योरेटिकल मॉडल, करें तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, ठीक। आप इसको भी ले सकते हैं और अदरवाइज क्या कर सकते हैं,
नया भी बना सकते हैं, हम इसी को कर लेते, इसको सेव एस कर लेंगे। ओके, अब देख लीजिए हम लोग क्या करें। सबसे पहले तो इन सबको क्रॉस ही करते हैं, या फिर से ही बना लेते हैं। वी गो टू फाइल एंड देन सेलेक्ट। ओके, अब आप देखते चलिएगा। वी गो टू व्यू, सिंस वी रिक्वायर अ हायर इंटरफेस मीन्स अ वाइडर इंटरफेस, सो वी आई एम टेकिंग लैंडस्केप लीगल। यू कैन यूज सम अदर ऑल्सो, फाइन। नाउ वी हैव फाइव कंस्ट्रक्ट, ओनली वन कंस्ट्रक्ट इज हैविंग फाइव इंडिकेटर्स, ऑल अदर आर हैविंग फोर। तो वी सेलेक्ट दिस। ऑब्वियसली बहुत बड़ा मत बनाइएगा, वरना हो सकता है आपका डायग्राम कंप्लीट। चलिए, एक हमने इसको लिया और हमने ये ड्रॉ कर दिया। इज दैट ओके? तो दिस इज फोर। नेक्स्ट क्या था? जेएस है ना आपका, फाइव वाला। हो गया, ठीक है। सो वॉट एवर साइज और शेप दैट यू सिलेक्ट फॉर द फर्स्ट वुड बी रेप्लीकेटेड टूवर्ड्स इट। तो सिमेट्री रहती है हमको, जैसे लास्ट वाला मेथड जो हमने लास्ट लास्ट यस्टरडे आई हैव डिस्कस, उसमें कोई बड़ा बनना था कोई छोटा बनना था, देयर वोंट बी एन इश्यू, ठीक। बट डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द मॉडल यू विल डिसाइड कि आपको कितना बड़ा शेप चाहिए, कितना बड़ा शेप नहीं चाहिए, फाइन। ये हो गया। अब देखिए बेसिकली, अब हम लोग इसको नेमिंग कर दें। पहला पहला कौन सा था? ईपी था, और उसके साथ में दूसरा कौन था? एसी। फिर पांच वाला क्या था? जेएस। दिस वॉज ओसी एंड द लास्ट वन वॉज एसआर। इज दैट ओके? फाइन। देन कनेक्ट इट विद द डेटा सेट। कहां पे क्लिक करेंगे? सेलेक्ट डेटा फाइल, राइट। एंड थ्रू दिस फाइल यू कैन पुट द फाइल नेम एज डेटा एच बैक सेट। कनेक्ट हो गया, फाइन, राइट। देन क्लिक लिस्ट वेरिएबल इन द डेटा सेट। आपको दिख रहा कहां पर है? फाइन, लिस्ट वेरिएबल इन द डेटा सेट। सो वी क्लिक ऑन दिस, दिस इज आवर। अब यहां से हम लोग सेलेक्ट करके किसी भी ऑर्डर में डाल दें, JS1, OC1, साथ में करते चलिएगा OC2, EP1, पर उसी के अंदर ड्रॉप करिएगा OC3, वरना एक नया कंस्ट्रक्ट क्रिएट हो जाएगा, एक नया इंडिकेटर क्रिएट हो जाएगा और बाद में इश्यूज आएंगे। OC4, EP2, नेक्स्ट इज EP3, नेक्स्ट इज AC1, नेक्स्ट इज EP4, JS2, JS3, AC2। ये हाउ वुड यू रिकॉग्नाइज? जस्ट प्रॉपर स्पेस पे गया है, तो जहां पे ले जाएंगे दैट सेल विल बी हाईलाइट, उसका कलर चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट इज JS4, नेक्स्ट इज SI2, JS5, AC3, SI3, AC4, SI4, इट इज डन। नेक्स्ट, अब क्योंकि हमको इसको, एक मिनट हम आपको दिखा भी देते हैं, किस शेप के पैरेलल लाना है।
दिस इज द शेप जो हमको बनाना है, फाइन, क्लियर? आपके पास फोटोग्राफ होगा? अब इसको हम थोड़ा सा अच्छा सा कर लें। अब इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अदरवाइज जो हम लाइंस ड्रॉ करेंगे वो कहीं से क्रॉस होएंगे, इट लुक्स अ बिट ऑफ क्लटरी, राइट? नहीं भी करेंगे तो इट डजंट मैटर। लेकिन लाइफ में चीजें क्या होनी चाहिए, खूबसूरत होनी चाहिए, है कि नहीं? अब शाहरुख खान का बर्थडे कल था तो उसी हिसाब से बोले ना, ठीक है, चलिए, ओके, राइट। सो अब इसके लिए अलग अलग लोग अलग अलग चीजें अटेम्प्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमको जो करना है, हम क्या चाहेंगे, EPNAC विच आर द एक्सोजेनस, उसके उसके जो इंडिकेटर्स हैं दे शुड गो ऑन दैट साइड। SI के इंडिकेटर किधर चले जाए, राइट साइड। JS अबव और OC को क्या कर ले, नीचे कर, ओके। सो फॉर दैट पर्पस दिस इज द रोटेट द इंडिकेटर, ओके। आपको दिख रहा है, साइन भी सिंबल भी है एंड द वर्ड इज, ये हमने इसको रोटेट करा दिया। ओके, राइट। अब क्योंकि सम पार्ट हैज गॉन आउटसाइड माय ड्राइंग बोर्ड, सो उसके लिए हमको क्या करना है, उसको अंदर लाना है। वी कैन यूज दिस ट्रक अलोंग विथ दिस प्रिजर्व सिमेट्री। सो हम लोगों ने इसको थोड़ा सा ठीक है। नाउ व्हाट वी रिक्वायर, अब कौन कौन सी रिलेशनशिप थी, ईपी से कहां थी, ईपी से ओसी, एसी से जेएस, एसी से ओसी, नेक्स्ट क्या था, जेएस टू ओसी, जेएस टू SI, ओसी टू SI एंड EP टू AC, ओके। कहां था, जे से ओसी तो हो गया कि नहीं, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, ऑल आर डन, हो गया कि नहीं, ठीक। नाउ यू रियलाइज दैट देयर आर सर्टेन कौन से टर्म्स हो गए हैं। Now the difference between the exogenous and the endogenous terms are clear, and all endogenous terms cannot be perfectly determined by the exogenous term, so we require the error terms, isn't it? So कहाँ कहाँ error हमको add करना है, JS, OC and SI करना है, right? Okay. So what we do? वी सेलेक्ट दिस, दिस इज एड अ यूनिक वैल्यू। ये लास्ट टाइम कुछ को कंफ्यूजन हुआ था, देखिए हमको एक ऐड क्या करना है, एक एरर टर्म ऐड करना है, राइट? सो दिस इज अ सिंबल फॉर द एरर टर्म, एड अ यूनिक वेरिएबल इन द टू द एग्जिस्टिंग वेरिएबल। ये आपको दिख रहा है कर्सर, तो सेलेक्ट दिस एंड पुट एस JS। अब थोड़ी सी फिर से क्लटरिंग लग रही है आपको, तो इसी को क्लिक एक बार, एक दो बार और कर दीजिए, तो थोड़ा सेट हो गया, हो गया, ठीक। आपने SI में कहा, SI में ठीक है, OC में आपको करना है, ये आपको दिख रहा है, अब फर्स्ट टाइम ये हुआ, एक बार क्लिक किया ये हुआ, एक बार क्लिक किया ये हो गया, ये इट इज जस्ट टू रिमूव द क्लटरिंग, अदरवाइज कहीं पर भी आएगा इट डजेंट मैटर, बिकॉज यू विल बी हैविंग योर आउटपुट। असली इंटरप्रिटेशन हम आउटपुट के थ्रू करेंगे, कौन सी चीज, ओके। चलिए, हमने
अब सिंस ओसी इज एन एंडोजेनस वेरिएबल, राइट, सो फॉर एंडोजेनस वेरिएबल दिस एंडोजेनस वेरिएबल कैन नॉट बी परफेक्टली डिटरमिन बाय ईपीएसी एंड जीएस, इससे परफेक्टली डिटरमिन नहीं हो पाएगा, मींस देयर विल बी सम एरर, सो वी हैव टू इंट्रोड्यूस द एरर टर्म, राइट, दैट इज नॉट रिक्वायर्ड इन सीएफए, सो वी हैव टू ऐड द एरर, दिस इज द एडिशन ऑफ द एरर, राइट, वी सेलेक्ट दिस एंड क्लिक ऑन दिस, ये ऐड हो गया, इफ यू लेफ्ट हियर ऑल्सो इट डजेंट मैटर, लेकिन अगर आपको इस डायग्राम को ब्यूटिफाई करना है तो बस क्लिक कर दीजिए, दोबारा ना करिएगा, उसी पे रखते हुए क्लिक कर दीजिए, अगेन यू क्लिक, इट हैज बीन सेट, सबसे अच्छा तरीका करके देख लीजिए, दैट मे बी डन, इज दैट ओके? अब क्या करना बचा, अनऑब्जर्व वेरिएबल, तो कहां से करेंगे, गो टू प्लगइन्स एंड नेम अनऑब्जर्व वेरिएबल, ओके, क्लियर, नाउ वी सेव, और इसका नाम हम लोग क्या दे दें, एच बैट SN, ठीक, सो वी आर पुटिंग द नेम एच बैट SN, SN का मतलब क्या है, स्ट्रक्चरल मॉडल, ओके, यहां तक क्लियर सबको, नाउ गो टू एनालिसिस प्रॉपर्टी एंड गो टू आउटपुट, हैव मिनिमाइजेशन हिस्ट्री, स्टैंडर्डाइज एस्टिमेट, स्क्वायर्ड मल्टीपल कोरिलेशन, रेजिडुअल मोमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन इन डिसीज, ओके, फैक्टर्स स्कोर, क्लियर, हम लोगों ने कई बार करा है, और कुछ ना समझ में आए तो क्लिक ऑन, बस यू विल बी हैविंग अ लार्जर आउटपुट, आप ऐसे भी उस आउटपुट को कॉपी करके कहीं ना कहीं पेस्ट करेंगे इन योर रिसर्च पेपर, तो इट डजेंट मैटर हाउ लार्ज योर आउटपुट, राइट, एंड सेव दिस, फाइन, एवरीथिंग इज बीइंग डन, कुछ बचा तो नहीं, ऑल डन, सो हम लोग क्या करने जा रहे हैं, कैलकुलेट एसटीमेट, रेड हो गया, जब रेड साइन दिखता तो अच्छा लगता है, अदरवाइज पे आप ढूंढते हैं कि क्या प्रॉब्लम हुई है, राइट, ओके, इफ यू वॉन्ट टू चेक यू कैन चेक, राइट, अनस्टैंडर्डाइज स्टैंडर्डाइज यू कैन चेक एवरीथिंग, ठीक, आप देख रहे हैं, ओके, राइट, सो ऑल दीज वैल्यूज आर देयर इन द टेक्स्ट और इन द आउटपुट, तो इट डजेंट मैटर, क्लियर, नाउ आपको ये नहीं चाहिए तो आपको क्लीन डायग्राम चाहिए तो पुट दिस द इन्वर्टेड एरो, ओके, नाउ गो टू व्यू टेक्स्ट, पहली चीज हम लोग क्या चेक करेंगे, फर्स्ट वी चेक नोट फॉर द मॉडल, ओके, अगर कोई एरर हुई होगी तो दैट विल बी देयर इन द नोट फॉर द मॉडल, राइट, आपको कोई एरर तो लग नहीं रही है बिकॉज काई स्क्वायर वैल्यू इज देयर, ऐसे भी रेड साइन इज वॉज देयर, काई स्क्वायर वैल्यू वॉज देयर, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम आर देयर एंड पी वैल्यू इज ऑल्सो देयर, क्लियर, यस, फोर्थ बेंच, तुम लोग बहुत बातें कर रहे हो, क्लियर है सबको, चलिए, सो वी गो टू द मॉडल फील्ड, अब आप कमेंट करना शुरू करिए, फर्स्ट कमेंट किस टेबल पे किया जाएगा, सी मीन मीन्स काई स्क्वायर मिनिमम, व्हाट इज द मिनिमम काई स्क्वायर दैट हैज बीन अचीव्ड यूजिंग एमएलई, दैट इज 286, अ बिग वैल्यू, राइट, एंड व्हाट आर द डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, 181, राइट, सिंस दिस इज अ बिग वैल्यू सो व्हाट इज द पी वैल्यू, 0.000, इट मीन्स समथिंग दैट इज इवन बिलो द थ्री डेसिमल पॉइंट, तो इट इज लेस देन 0.05, तो फ्रॉम दिस आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये इंडिकेट क्या कर रहा है कि दैट आवर मॉडल इज नॉट अ गुड फिट, आप इसको लिखेंगे नहीं, आप लिखेंगे दो एच नॉट हैज बीन रिजेक्टेड
but it is logical because it is a complex model and we have a big sample size. And the value of chi square is a function of complexity as well as sample size. So, दोनों ही चीजें हैं यहाँ पे. Is that okay? आपके लिए पॉजिटिव चीज कहां से आपको दिखाई दे रही है? नहीं, देखिए उन्होंने आपको इसको समझाया भी है. अगर आप भूल जाएं तो फॉर द डिफॉल्ट मॉडल द डिस्पेंसी डिवाइडेड बाय डिग्रीज ऑफ फ्रीडम दैट इज 286.464 डिवाइडेड बाय 181 यू विल बी गेटिंग 1.58. फाइन, ठीक. सो दिस वैल्यू इज वेल विद इन द थंब रूल और द थंब वैल्यू. 3 से भी कम है एंड ऑब्वियसली 5 से भी कम. इज दैट ओके? इसके बाद आप किसको चेक करेंगे? गो टू GFI. GFI is, कहीं पे लिखते चलिएगा क्योंकि बाद में इसको इम्प्रूव भी करेंगे. GFI कहीं पे कहीं सब लिखते चलिए. राइट, द फर्स्ट इज काई स्क्वायर वैल्यू 286, राइट, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम 181 एंड नॉर्म्ड काई स्क्वायर इज 1.583. इट इज डन. इसके बाद देखिए GFI. GFI इज 0.938, राइट. नेक्स्ट आर एम एस ई ए कितना है? 0.38 और ब्रैकेट में पी क्लोज इज 0.99. दो इन इटसेल्फ इट इज अ गुड वैल्यू. इज दैट ओके? क्लियर है? इवन आप आर एम आर इसको लिखिएगा मत. इवन इवन इफ यू कंसीडर आर एम आर, तो आर एम आर भी कितना है? ये बड़ी वैल्यू है, राइट. दिस इज अ रिलेटिवली अ बिग वैल्यू बट आर एम एस सी इज गुड, तो उसी को मेंशन करें. हो गया. आफ्टर दैट कंसीडर सी एफ आई. सी एफ आई कितना है? यू कैन नोट डाउन सी एफ आई इज 0.975. ओके, एंड वॉट इज ए जी एफ आई? 0.921 एंड पी एन एफ आई इज 0.806. डन. ओके, हो गया. नाउ अब हम लोग उसके, दैट इज नॉट रिक्वायर्ड कि हम लोग क्या कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी वगैरह निकालें क्योंकि दैट हैज ऑलरेडी बीन डन. तो हम लोग रिपीट नहीं करेंगे. कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी जो हम लोगों ने डिस्कस किया था पूरा, कन्वर्जेंट कंस्ट्रक्ट वगैरह, दैट इज मोर फॉर सी एफ ए, लेस फॉर थ्योरेटिकल मॉडल. सो वी विल बी डिस्कसिंग एस्टिमेट्स. नाउ कुछ चीजें चेंज हुई है. वॉट इज द फर्स्ट कंसर्न? लिखते चलिए. इस कौन सी रिलेशनशिप इनसिग्निफिकेंट है? एसी टू जेएस. सो हम अपने डायग्राम में, अभी आपको दिखाई नहीं देगा, आई विल बी शोइंग यू लेटर ऑन, ये कौन सी रिलेशनशिप है? एसी टू जेएस. सो आई एम पुटिंग अ क्वेश्चन मार्क, राइट. व्हाई आई एम पुटिंग द क्वेश्चन मार्क? बिकॉज दिस इज इनसिग्निफिकेंट. मीन्स ये हाइपोथेसिस एस्टैब्लिश नहीं हो रही. आपको ये हाइपोथेसिस थी कि नहीं थी? नेक्स्ट कौन सी वैल्यू कंसर्न है हमारा? जेएस टू ओसी. सो अगेन वी आर पुटिंग क्वेश्चन मार्क. इज दैट ओके? राइट. जेएस टू एस आई इज सिग्निफिकेंट. ठीक है, हाईली सिग्निफिकेंट नहीं है बट इवन देन इट इज लेस देन 0.5. सो हम बॉदर नहीं कर रहे. इज दैट ओके? राइट. नाउ रिलेटेड टू दीज वैल्यूज, हाँ बताइए कहाँ कहाँ कंसर्न आपको लग रहा है? कॉन्सेप्ट क्या है? स्टैंडर्डाइज्ड रिग्रेशन वेट शुड बी इन द स्ट्रिक्ट सेंस इट शुड बी ग्रेटर देन 0.7 बट एट लीस्ट इट शुड बी ग्रेटर देन 0.5. तो कहाँ पे कंसर्न आया? पहला आया, बहुत सारे कंसर्न है, राइट, ईपी टू जेएस. ईपी टू जेएस पे उसने क्वेश्चन मार्क लगाया. इसको हम दूसरे उससे ले लेते हैं.
ए क्वेश्चन लगाया ईपी टू जेएस, कितनी वैल्यू है? 252, एंड अ वेरी लो वैल्यू कहां पे है? एसी टू जेएस। तो ये तो ठीक है, पहले से प्रॉब्लम दे रहा है। नेक्स्ट क्या आया? ईपी टू ओसी, ईपी टू ओसी, इसकी वैल्यू कितनी है? 0.45। नेक्स्ट इज ओसी टू एसी टू ओसी, ये कितनी है? 0.2C, एंड सो ऑन। ये आप कर लेंगे राइट। इस तरह से यू कैन कंसीडर द डिफरेंट वैल्यू। ठीक, फॉर द टाइम बी, क्योंकि हमको इस प्रॉब्लम को कंप्लीट भी करना है और नया कॉन्सेप्ट, तो हम हर वैल्यू नहीं डिस्कस करेंगे। एक चीज और कोशिश करनी चाहिए, एक एक करके अटेम्प्ट करना चाहिए। एक साथ कर लेंगे तो हो सकता मॉडल बिल्कुल ही इलॉजिकल बन जाए। फाइन, ठीक। सबसे बड़ी प्रॉब्लम कहाँ पे आई थी? नहीं, इस पे इसके हिसाब से ये थी जेएस टू एसी, दिस वाज द बिगेस्ट प्रॉब्लम, है कि नहीं? आप पी वैल्यू का मैग्नीट्यूड देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं? राइट, वेरी फार फ्रॉम 0.05। सो एसी टू जेएस इज द, सॉरी, कौन थी? एसी टू जेएस इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम फॉलोड बाय जेएस टू ओसी, इज दैट ओके? तो दीज टू आर द बिग प्रॉब्लम जिसको हम लोग कंसिडर करने वाले हैं। क्लियर? ठीक, अभी हम लोग, चलिए अभी आगे जाने से पहले लेट अस डिस्कस द मॉडिफिकेशन इंडिसेस। मॉडिफिकेशन इंडिसेस में क्या हो रहा है? व्हाट इज द बिगेस्ट वैल्यू इन द फर्स्ट टर्म? ईपी टू E23, पहला प्रॉब्लम, पहला बड़ी बिग वैल्यू क्या है? ईपी टू E23, लेट अस चेक। अब याद रखिएगा ईपी टू E23, ईपी इज देयर, E23 किधर है? एस आई, राइट। तो ये कनेक्ट क्या कर रहा है? ईपी टू एक एस आई के टर्म से कनेक्ट कर रहा है। इसको लिख लीजिएगा, बिग वैल्यू कहां से है? ईपी टू E23, E23 किसका है? ब्रैकेट में लिख लीजिए एस आई। क्लियर? आपको दिख रहा है? बोलिए। ठीक, अगेन आई एम गोइंग बैक टू मॉडिफिकेशन इंडिसेस। नेक्स्ट बिग वैल्यू कौन सी है? E23 से E24, ये तो करा जा सक, नहीं, ये ऑलरेडी कनेक्टेड है। E23 से E24 ऑलरेडी कनेक्टेड है, देन देयर इज नो पॉइंट। नेक्स्ट बिग वैल्यू इज E14 टू E23, E14 टू E14 कहाँ पे है? E14 टू ये भी ऑलरेडी कनेक्टेड है, राइट? ये इंडिकेशन दे रहा है, एरर्स को हम लोग नहीं कनेक्ट करेंगे। व्हाई वी आर नॉट कनेक्टिंग द एरर्स? क्योंकि उससे क्रॉस लोडिंग हो जाएगी, इज दैट ओके? बट दे आर गिविंग सर्टेन इंडिकेशंस। नाउ डिस्कस दिस वैल्यू। आप इसके हिसाब से देखिए, फॉर मॉडिफिकेशन इंडिसेस रिलेटेड टू रिग्रेशन वेट, हाईएस्ट वैल्यू कहां से है? नहीं, ईपी टू दिखा सबको, ईपी टू एस आई, ओके? ये वैल्यू है यहां पे, आपको सजेस्ट क्या कर रहा है? राइट, डायरेक्ट रिलेशनशिप है। ईपी और एस आई पहले बताइए कनेक्ट है कि नहीं? नहीं, कनेक्ट तो है, किसके थ्रू कनेक्ट है? बस एक ही तरह से कनेक्ट है। एक बार ईपी टू जेएस टू एस आई है, ईपी टू जेएस टू ओसी टू एस आई है,
EP to OC to SI, but they are not directly connected. Now I am introducing a new concept. Since they are not directly connected, the direct opposite क्या होता है? So this is an indirect relationship. शुरू में हमने नोट्स में आपको दिखाया था ना, this is an indirect relationship. आपसे कह क्या रहा है? What is the very important suggestion by the modification indices that there should be a direct relation between EP to SI. आपको सजेस्ट कर रहा है? ठीक, इसका मतलब EP से SI के बीच में there are two type of relationship. One, two types of relationship. One direct and one indirect. एक या एक से ज्यादा. दिस कॉन्सेप्ट जो भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, कल डिस्कस करेंगे, या थोड़ा सा हम आज भी आपको बता देंगे, दैट इज नोन एज मीडिएशन. नहीं, आप रियल लाइफ में सोचिए, हमको इनसे बात करनी है. अगर हमने इनसे जा करके बात कर ली तो क्या होगा? हमारे इनके डायरेक्ट रिलेशन है. मान लीजिए हमको लग रहा है कि हम दोनों एक दूसरे को जानते नहीं, हम इनसे बात नहीं कर पाएंगे, तो हमने क्या कहा, या जो अलग से कहा, ये इनके दोस्त है कि हम इनसे बात करा दो. तो हम इनसे मिले, इन्होंने इनसे बात करा दिया, तो उसको हम, इनका रोल क्या है यहाँ? मीडिएटर है कि नहीं है? राइट, दो दिस कॉन्सेप्ट इज नॉट दैट सिंपल, बट मीडिएटर का मतलब ब्रॉडली क्या हो गया, देयर इज वन मोर कंस्ट्रक्ट दैट कम्स इन बिटवीन दिस टू कंस्ट्रक्ट. इज दैट ओके? सो ब्रॉडली हम लोग उसको कैसे निकालेंगे? बाय कंपेयरिंग डायरेक्ट रिलेशनशिप एंड इनडायरेक्ट रिलेशनशिप. इज दैट ओके? तो हम आपको डायरेक्ट अभी नहीं करते, हम आपको कुछ करेक्शंस बताते हुए चल रहे हैं. ठीक, आप याद रखिएगा, व्हाट आर दोस करेक्शंस. सो पहला करेक्शन क्या सजेस्ट था? हमको किसको हटा देना है? एसी टू जीएस हटाना है कि नहीं हटाना? बोलिए. पहला, नहीं, ओसी टू जीएस तो नंबर टू पे था. हम फिर से दिखा देते हैं. रिलेटेड टू एस्टिमेट, सबसे कम वैल्यू कहां पे थी? एसी टू जेएस, राइट, ये थी. सो पहला हम लोग करेक्शन कहां पे कर रहे हैं? एसी टू जेएस. इसको देखिएगा, तो आप यहां, चलिए पहले हम लोग इसी आउटपुट को डिस्कस कर लेते हैं. बिफोर मेकिंग करेक्शन, लेट अस डिस्कस दिस आउटपुट. आप क्या रिजल्ट्स लिखेंगे विदाउट मेकिंग एनी करेक्शंस? कौन कौन सी हाइपोथेसिस आपकी फेल हुई है? नंबर वन लिख लीजिए, पहला क्या था ये, आपको है ना आपके पास, ये कौन सी हाइपोथेसिस है वेयर वी कंसीडर एसी टू जेएस? हाइपोथेसिस नंबर थ्री, आप लिख रहे कि हाइपोथेसिस नंबर थ्री हैज नॉट बीन एस्टैब्लिश, ये आपने लिख लिया. लिखते चलिए. इट मींस, इसका प्रैक्टिकल मीनिंग क्या है? कुछ लोग एमबीए के बैठे हैं, बताएं, साइकोलॉजी वाले भी बता सकते हैं. एटीट्यूड टुवर्ड्स को वर्कर इज नॉट रिलेटेड टू जॉब सेटिस्फैक्शन. इट मीन्स फॉर द जॉब सेटिस्फैक्शन द पर्सन रिक्वायर्स समथिंग. एटीट्यूड टूवर्ड्स को वर्कर, आपके अच्छे होंगे तो आपकी दोस्ती हो जाएगी, राइट, आपको वहां रहना अच्छा लगेगा, बट इट मे नॉट डायरेक्टली बी रिफ्लेक्टेड टू जॉब सेटिस्फैक्शन. इज दैट ओके? सेकेंड हाइपोथिसिस कौन सी फेल हुई है? जेएस टू ओसी, ये कौन सी है? एच फाइव. सो एच फाइव हैज नॉट बीन इस्टेब्लिश. इसका मतलब क्या है कि जॉब सेटिस्फैक्शन इज नॉट रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट. क्यों नहीं होता है? कि अगर जॉब सेटिस्फैक्शन है तो पर्सन सोच सकता है कि आई एम बेटर देन दैट सिस्टम. ठीक है, सो कोई जरूरी नहीं है कि उसका कमिटमेंट डेवलप हो. इज दैट ओके? बाकी आई डोंट नो मच अबाउट एचआर, इतना नहीं मालूम है, लेकिन कोई एचआर या साइकोलॉजी का होगा तो इसको वो इलाज कर सकता है, इसको एक्सप्लेन कर सकता है Why job satisfaction is not related to organizational commitment. Is that okay? यहां तक क्लियर? Rest hypothesis got, yes. H6 क्या था?
नहीं भाई, 1.7 इज लेस देन 0.05, राइट? नॉर्मली वी गो विथ 0.05, राइट? दैट इज वेल एक्सेप्टेड. बहुत अननेसेसरली बहुत लो अल्फा नहीं करना चाहिए, राइट? उससे बहुत स्ट्रिक्ट मॉडल होता है. एंड नॉर्मली इन द फील्ड ऑफ साइकोलॉजी और मैनेजमेंट या इवन इन बिहेवियरल स्टडीज हम बहुत हाई नहीं लेते. इवन अ नंबर ऑफ पीपल सेज, जैसे जो साइकोलॉजिकल या बिहेवियरल रिसर्च होते हैं, कि 0.5 इज अ स्ट्रिक्ट रूल. आपको 0.1 मतलब 10% लेके चलना चाहिए. ओके, यहां तक क्लियर सबको? अगेन इट डिपेंड्स अपॉन द रिसर्चर कि उसको लेना चाहे ना लेना चाहे. इज दैट ओके? अब आपको और क्या बताना है? देखिए, स्टेइंग इंटेंशन का रिलेशनशिप हमने किससे लिया था? जेएस एंड ओसी से. इसका मतलब दोनों ही सिग्निफिकेंट है. मीन्स आप अगर इसको लेते हुए चले, कौन कौन हम लोगों ने क्रॉस करे हैं? जस्ट ए मोमेंट. हमने एसी टू जेएस क्रॉस किया है. और तो आप लिख सकते हैं कि जो जॉब सेटिस्फैक्शन है वो पूरी तरह से किससे गवर्न हो रहा है? इन्वायरमेंटल परसेप्शन से, राइट? मीन्स जॉब सेटिस्फैक्शन इज बीइंग गवर्न ओनली बाय ईपी. क्लियर है? क्योंकि उसका दूसरा वाला जो एरो था वो क्रॉस हो गया. बट ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट कैन बी डिटरमाइंड बाय ईपी एज वेल एज एसी. हो रहा है? तो एज यू राइट दैट ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट कैन बी डिटरमाइंड बाय ईपी टू एसी. जैसी एक से ज्यादा वैल्यूज आती है तो हम लोग क्या करना शुरू करते हैं? कंपेयर कि ईपी टू ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट पे ईपी का ज्यादा असर पड़ रहा है या एसी का. ये कैसे डिसाइड करेंगे? बोलिए. गो टू, आपको दिख रहा है, गो टू स्टैंडर्डाइज्ड रिग्रेशन में. आपको दिख रहा है ये? आपने रिग्रेशन में भी तो यही सब करा है कि नहीं करा है? सो आप जरा देखिए, ईपी टू ओसी ये कितनी बीटा वैल्यू है? ईपी टू ओसी इज 0.45 और एसी टू ओसी कितनी है? 0.20. हायर वैल्यू कौन सी है? 0.45. इसका मतलब ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट पे ज्यादा इंपैक्ट किस चीज का पड़ रहा है? इन्वायरमेंटल परसेप्शन का पड़ रहा है, एज कंपेयर टू एटीट्यूड टूवर्ड्स कोवर्क, राइट? ये आप लिख लेंगे इसमें, ठीक? सो फर्स्ट स्टेज इज कंप्लीटेड. सेकेंड में क्या है? जेएस से ओसी का कोई रिलेशन नहीं है. अब नाउ द लास्ट स्टेज, इसमें बोथ जेएस एंड ओसी आर सिग्निफिकेंट. सो आप लिखेंगे, स्टेइंग इंटेंशन कैन बी डिटरमाइंड बाय जॉब सेटिस्फैक्शन एज वेल एज ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट. दोनों ही सिग्निफिकेंट आए हैं कि नहीं आए? सो ऑब्वियसली क्वेश्चन अराइजेस, विच हैज अ हायर इंपैक्ट. सो आप देख लीजिए, जेएस से एसआई कितना है? 0.121 और ओसी से एसआई 0.121. इट इज देयर. इसका मतलब स्टेइंग इंटेंशन किससे सबसे ज्यादा वो होता है? ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट से. जॉब सेटिस्फेक्शन से इतना नहीं होता. क्यों नहीं होता है? कि अगर आपका जॉब सेटिस्फेक्शन है भी, तब भी आप सोच सकते हैं कि आई एम गुड, हम कहीं और जा सकते. इज दैट ओके? बट वंस द ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट इज बीइंग डेवलप्ड, सो दैट विल बी हाईली रिफ्लेक्टेड फॉर द पर्सन स्टेइंग इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो आपने ये पूरी थ्योरी समझा दी. इज दैट ओके? यहां तक क्लियर है? बिकॉज जो भी आंसर लिखेंगे दैट शुड बी द डोमेन स्पेसिफिक. सो आप खाली स्टैटिस्टिक्स पे आंसर नहीं दे सकते. आपको आंसर किस पे देना है? द डोमेन दैट यू आर डीलिंग. अगेन आई एम नॉट एन एक्सपर्ट ऑफ एचआर, तो बस हम एक एक लाइन में बोल रहे हैं. बट हू एवर इज स्टडीइंग द कॉन्सेप्ट, इट दैट पर्सन कैन एलोंगेट. अब ऑब्वियसली फर्स्ट पार्ट इज बीइंग डन. कुछ चीजें स्टैब्लिश हुई, कुछ नहीं स्टैब्लिश हुई. सो द रिक्वायरमेंट इज यू हैव टू प्रपोज अ बेटर मॉडल, ठीक?
अब हम इस मॉडल को क्या करने जा रहे हैं, इंप्रूव। फाइन, सो आप लोग कर सकते हैं। सबसे पहले हम किसको क्रॉस करते हैं, एसी टू जेएस। तो हमने एसी टू जेएस क्रॉस कर दिया, ओके, इज दैट ओके? ठीक, आप चाहें तो इसी को रन कर सकते हैं, आप चाहें तो दूसरे को क्रॉस करके रन कर सकते हैं। सपोज हम इसी को रन कर रहे हैं, ठीक, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको सेव एस कर ले कि वो पुराने को ओवरराइट करे। सो हमने इसका नाम क्या दे दिया, टैम एसएम, और इसका नाम हमने क्या दे दिया, टैम एसएम टू। पहले हम लोगों ने क्या दिया था, टैम अंडर स्कोर, जस्ट ए मोमेंट, टैम अंडर स्कोर एस एम टू, इज दैट ओके? फाइन, अब कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं, बिकॉज एवरीथिंग हैज ऑलरेडी बीन देयर। इसको सेव करिए एंड रन द मॉडल। रन करा दिया, ठीक। एक मिनट हम लोग चेक करते हैं कि व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ गुडनेस ऑफ फिट। काई स्क्वायर में कोई चेंज आया, ठीक, राइट? इसका मतलब देयर वोंट बी एनी मेजर चेंज वंस वी, कोई मेजर चेंज नहीं होगा। एस्टिमेट्स में देख लीजिए, अभी भी कौन सा आपको शो कर रहा है, जेएस टू ओसी अभी भी शो कर रहा है, राइट? तो इसको भी हम लोग डिलीट कर दें, राइट? हमने क्या करा, जेएस टू ओसी इसको भी डिलीट कर दिया, ठीक, और इसको फिर से सेव कर लिया। और इसका नाम हमने कर दिया अंडर स्कोर SM3 कर दिया, ठीक है, ओके। अगेन चेक, एनी चेंज इन द मॉडल से, पहले कितना बढ़ गया है एक्चुअली, राइट? और इसमें एस्टिमेट, क्योंकि आपने रिलेशनशिप कम कर दी, राइट? एस्टिमेट्स में जाएंगे तो नाउ ऑल आर सिग्निफिकेंट, इज दैट ओके? राइट, सो बाकी को अभी हम नहीं कर रहे हैं, जो कम छोटी वैल्यूज है, बट वी आर नॉट टचिंग दैट, सो इसको हम कर रहे हैं नाउ। इवन इफ यू गो फॉर द मॉडिफिकेशन इंडिसेस हियर, सबसे बड़ा इंडिकेशन क्या दे रहा है, E23 to EP, ठीक। सो लेट अस चेक E23 to EP, EP ये है और E23 किधर आ रहा है। इन दैट वे इट इज इंडिकेटिंग दैट ईपी शुड बी कनेक्टेड टू SI, होना चाहिए। आप ईपी को E23 से तो कनेक्ट करेंगे नहीं, अदरवाइज व्हाट इज द प्रॉब्लम, राइट? क्रॉस लोडिंग हो जाएगा, कंजेनेरिक नहीं रह जाएगा, बट द इंडिकेशन इज ईपी मे बी कनेक्टेड टू SI। इफ यू गो फर्दर, फिर से आपको कहां सजेशन मिल रहा, अ बिग वैल्यू दैट ईपी टू SI मे बी कनेक्टेड, ओके। अब आप ये बताइए, SI टू AC कनेक्ट करना चाहिए, AC टू SI? देखिए देखिए, ये वैल्यू है SI4 to EP2, इसको तो कोई वैसा मीनिंग नहीं है, बट कैन वी कनेक्ट AC टू SI? कैन वी कनेक्ट AC टू SI? ये तो इनसिग्निफिकेंट,
इट कैन बी अटेम्प्टेड, बट अभी हम लोग इसको अटेम्प्ट नहीं कर रहे। ये सजेशन क्या था? Ac2Si। नहीं, इससे बड़ी बड़ी भी वैल्यूज है। चलिए ये वैल्यू अगर 7 पॉइंट है, Ac2j, ये आपको सजेस्ट कर रहा, यू कैन थिंक ऑफ कनेक्टिंग Ac2Si, लेकिन इतनी बड़ी वैल्यू नहीं है। बिग सजेशन इज वी कैन अटेम्प्ट Ep2Si। सिंस इट इज सजेस्टिंग, तो हमने क्या लिया, ईपी से कहाँ कनेक्ट कर दिया। न्यू एरर टर्म की तो जरूरत नहीं है, ऑलरेडी इज देयर, और इसको हमने सेव कर लिया, और इसका नाम क्या रखा, इसका नाम हम लोग ने, अभी मीडिएशन हमको पढ़ना बाकी है, बट वी पुट दिस नेम एज एच बैट सेम टू मीडिएशन। ओके, नाउ यू कैन चेक। बस इसमें एक चीज बढ़ा दीजिए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट एंड टोटल इफेक्ट। ओके, जस्ट पुट डायरेक्ट इनडायरेक्ट एंड टोटल इफेक्ट। सेव दिस एंड कैलकुलेट इट। हो गया राइट? आप चेक भी कर सकते हैं। नाउ वी गो टू मॉडल फिट। बताइए, पहले का स्क्वायर मिनिमम कितना था? 285, 89 चल रहा था ना, 86। इट हैज, किसी पे भी लीजिए, 80s में चल रहा था। इट इज बीइंग रिड्यूस्ड टू 248। डिग्रीज ऑफ फ्रीडम पहले कितनी थी? 181। नाउ डिग्रीज ऑफ फ्रीडम ऑफ 182, बिकॉज यू हैव इंट्रोड्यूस अ रिलेशनशिप राइट। सो मतलब आपने कुछ कम करी है, दो कम करी है, एक इंट्रोड्यूस करी है। सो नॉर्म्ड का स्क्वायर हैज बीन इंक्रीज। ये बड़ा होगा कि नहीं? 1.368। हाँ, तो कम होना चाहिए, सॉरी राइट, बिकॉज मिनिमम द, ऑब्वियसली ये वैल्यू क्या होनी चाहिए, इट शुड बी बिलो 3, तो इट हैज बीन रिड्यूस। हो गया, GFI पहले 9.938 था, इट हैज बीन इंक्रीज टू 0.945। फाइन, RMSEA इज 0.30, वेल बिलो द, वेल विद इन द लिमिट, और ये पी क्लोज पे कितना पहुंच गया, 1। ठीक है, फाइन। आफ्टर दैट गो टू CFI, ऑलरेडी अच्छा ही है, बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, 0.984। ठीक, और AGFI इज 0.93, PNFI इज 0.818। पहले कितना था AGFI? 9। ओके, एंड PNFI तो बेटर हुए हैं दोनों। ओके, अच्छा ये कोई बताएगा कि पार्सिमनी बेटर क्यों हुई है? हाँ, व्हाई दिस इज अ सिंपलर मॉडल एज कंपेयर टू वन, इसी का आंसर लेते हैं। पार्सिमनी बेटर होने का मतलब क्या है? हाँ, वी हैव डिलीटेड टू एंड इंट्रोड्यूस वन, तो हमने कॉम्प्लेक्सिटी कम करी है कि नहीं करी है? अगर हमने उनको नहीं हटाया होता और हमने इसको बढ़ा दिया होता, देन कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज होता, तो डेफिनेटली पासिमनी क्या हो गया होता, डिक्रीज होता। ठीक, तो जो भी कॉन्सेप्ट आपने पढ़े हैं, एवरीथिंग इज देयर इन द आउटपुट ऑल्सो। फाइन, सो ये सब तो ठीक ही है, आप इसको जा करके एक बार फिर से चेक कर लेंगे, यू कैन चेक द एस्टिमेट्स। अब क्या सजेशन मिलता है? जेएस टू एसआई बिकम इनसिग्निफिकेंट। ओके राइट, ठीक है, लेकिन आपने जो नया रिलेशनशिप लिया ईपी टू एसआई, ये कहां पर है?
ईपी टू एसआई ये क्या आया है, इट इज सिग्निफिकेंट। ठीक, तो इसको इसकी फोटो कॉपी इसकी वो कर लीजिए, फोटो कर लीजिए। ओके, आप पास इसके प्रीवियस टेबल की वैल्यू थी। चलिए इसको कहीं नोट कर लीजिए, लिखिए इसको, लिख लीजिए मीडिएटेड मॉडल, कुछ वैल्यूज आप नोट कर लीजिए, इट विल बी यूजफुल। मीडिएटेड मॉडल आप पहला लिखिए ईपी टू एस आई, ईपी टू एस आई सिग्निफिकेंट है, ईपी टू एस आई सिग्निफिकेंट है। ठीक, फिर आप लिखिए ईपी टू जे एस, ईपी टू जे एस सिग्निफिकेंट है कि नहीं है, ईपी टू जे एस इज सिग्निफिकेंट, जे एस टू ओ सी इज इनसिग्निफिकेंट, पहले हटा चुके हैं, एंड ओ सी टू एस आई इज सिग्निफिकेंट। यस, ठीक। नेक्स्ट लिखिए ईपी टू ओ सी, ईपी टू ओ सी क्या था, सिग्निफिकेंट, ओ सी टू एस आई इज सिग्निफिकेंट। ओके, नेक्स्ट में मतलब ये आप ब्लॉक्स में लिखिएगा। हमने तीन स्टेटमेंट दिए हैं अभी तक, कौन कौन से दिए हैं, ईपी टू एस आई डायरेक्ट दिया है, एक हमने ईपी टू जे एस टू ओ सी, ओ सी टू एस आई दिया है। ठीक, एक हमने दिया ईपी टू ओ सी टू एस आई, ये भी हमने मेंशन किया। और लास्ट लिखिए ईपी टू जे एस सिग्निफिकेंट एंड जे एस टू एस आई इज इनसिग्निफिकेंट। ओके, ठीक। ये जो अभी हमने पहले को छोड़ करके बाकी पाथ लिखवा है, ये कौन से पाथ है, सब में ईपी से स्टार्ट हो रहा है, फिनिश किस पे हो रहा है, लेकिन बीच में कुछ टर्म्स और आ गए हैं, तो दे आर द मीडिएशन। इज दैट ओके, राइट? कोई ऐसा पाथ जो फुल्ली देखिए डायरेक्ट पाथ इज सिग्निफिकेंट, दैट्स ओके। कोई इनडायरेक्ट पाथ सिग्निफिकेंट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, कि सब इनसिग्निफिकेंट हो गए। कौन कौन सा सिग्निफिकेंट मिल रहा है, ईपी टू ओ सी टू एस आई सिग्निफिकेंट मिल रहा है, इसको आप याद रखिएगा। रेस्ट ऑल मीडिएटिंग, रेस्ट ऑल इनडायरेक्ट पाथ आर इनसिग्निफिकेंट, इसको आप याद रखिएगा। इज दैट ओके, फाइन। सो लेट अस चेक वन मोर टाइम रिलेटेड टू मॉडिफिकेशन इन डिसीज। अब देखिए ऊपर वाले को तो देखना बेकार है, इसमें देखिए कोई इंटरेस्टिंग सजेशन, नॉट मच। ए सी टू एस आई सब 4 के आसपास है, तो कोई जरूरी नहीं है कि हम उसको एक्सेप्ट करें। 7 कौन सा है, ओ सी वन टू एस आई वन, इसको देखने की जरूरत है, क्रॉस लोडिंग हो जाएगा, कंजनरिक खत्म। आपको सिर्फ एक ही पाथ अच्छा लग रहा है, वो कौन सा है, एस आई टू ए सी, ये हमको पहले भी लग रहा था, राइट? ए सी टू एस आई है, तो वी कैन अटेम्प्ट इट लेटर ऑन। इसके अलावा कोई देर इज नो मेजर चेंज, क्योंकि हम क्यों नहीं इसको कंसीडर कर रहे हैं, यहां पे जो ज्यादातर चीजें से E23 टू ए सी, वो वही सजेशन है जो एस आई टू ए सी का है कि नहीं? और बाकी E18, E19 ये आप करना चाहें तो कर दीजिए, E18 और E19 ये सेम को है, राइट? इसको आप वैसे एरो से मिला सकते हैं जो हमने आपको एक्सप्लेन किया है, लेकिन इसमें हम इतना वो नहीं कर रहे, इफ यू वॉन्ट, क्योंकि उसका कोई फिजिकल इंटरप्रिटेशन नहीं है। इफ यू मेक्स E18 टू E99, का स्क्वायर वैल्यू कितनी डिक्रीज हो जाएगी, राइट? एंड यू कैन अटेम्प्ट, बट कैन यू अटेम्प्ट दिस E40, E15 एंड E23 इज ए बिग वैल्यू, आपको दिख रहा है E15 एंड E23, हमको ये करना चाहिए E15 एंड E23, अलग अलग चीजें हैं कि नहीं है?
राइट, एंड अदरवाइज ऑल्सो देर इज अ डायरेक्ट रिलेशनशिप, तो हमको इसको चेंज नहीं करना चाहिए। इफ अगर कहीं पर ऐसे सजेशंस मिल रहे हैं कि जैसे E18, E19, E20, E23 में कहीं आप रिलेशनशिप ले सकते हैं, तो यू कैन अटेम्प्ट, अदरवाइज दैट इज नॉट रिक्वायर्ड। अगर E9, E10, E11, E12, E13 में मिले, यू कैन अटेम्प्ट। तो उससे बस काई स्क्वायर कम होता जाएगा, गुडनेस इंप्रूव होती जाएगी, बट देयर इज नो इम्प्लीकेशन ऑन द थ्योरी, क्योंकि हम लोग खाली वी आर डूइंग ओनली एन आर्टिफिशियल थिंग सो टू इम्प्रूव द गुडनेस ऑफ इट। हम बस एक अच्छी वैल्यू दिखाने के लिए सब कर रहे हैं, लेकिन उसका कोई इम्प्लीकेशन नहीं है, राइट? सो दिस इज आवर फाइनल मॉडल फॉर द टाइम बीइंग, जिसको हम डिस्कस कर सकते हैं। इज दैट ओके? एक मिनट, कहां पर है? JS2 15 15 नहीं, हमारे में तो नहीं आ रही। लेकिन ये बताइए, ये क्यों होगा? JS2 JF5 JS5 का सजेशन क्यों होगा? होना ही नहीं चाहिए, राइट? इसका मतलब आप एक रिलेशनशिप भूल गए ये लगाना। नहीं, बिकॉज JS5 इज एन इंडिकेटर ऑफ JS, तो कहीं आप जब आप क्रॉस कर रहे थे तो क्रॉस तो नहीं हो गई? नहीं, इट इज ऑलरेडी देयर। और मॉडिफिकेशन इंडिसेस इज ओनली टू दोस पाथ विच आर फिक्स टू जीरो, जो आपको डायग्राम में नहीं दिख रहे हैं। जितने पाथ डायग्राम में दिख रहे हैं, दे आर फ्री टू बी एस्टिमेटेड, तो उसका मॉडिफिकेशन इंडिसेस विल नॉट बी देयर। ओके, सो अगर JS2 JS5 दिख रहा है, इट मींस आइदर दैट थिंग इज बीइंग क्रॉस, या कहीं पे नंबरिंग गलती हुई है। ओके, क्लियर हो गया? राइट, सो अब इसके बाद हम नहीं कर, जस्ट ए मोमेंट। यस मिस्टर आदिल, आई विल बी एक्सप्लेनिंग द मीडिएशन इंपैक्ट, वी विल बी डिस्कसिंग इन अ बिट डिटेल, राइट? देन आई विल बी कमिंग बैक टू दिस मॉडल सो टू अगेन डिस्कस दैट। ओके, व्हाइट बोर्ड इज देयर, राइट? अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं सो दैट यू पीपल हैव सम आइडिया अबाउट मीडिएशन एंड मॉडरेशन। ओके, वेरी सिंपल एग्जाम्पल्स, ठीक है? वी हैव रेन एंड वी यूज अम्ब्रेला, ओके? हम लोग क्यों क्यों यूज करते हैं? देखिए, देयर विल बी अ रिलेशन फ्रॉम रेन टू यूज अम्ब्रेला, रिलेशन है कि नहीं है? ठीक, क्यों यूज करते हैं? राइट, हमारा ये डिजायर होता है टू स्टे ड्राई, राइट? ऐसा भी हो सकता है कि
मतलब कोई जरूरी नहीं यूज करे या ना करे, अगर हमारा डिजायर होगा स्टे ड्राई तो हम करेंगे, अगर हमको भीगना अच्छा लगता होगा तो हम अम्ब्रेला नहीं यूज। तो ये हमेशा ना सोचे कि देयर इज अ पॉजिटिव रिलेशनशिप, इज दैट ओके, राइट? बट देयर इज अ रिलेशनशिप। सपोज आपके अम्ब्रेले में देयर इज सम टेक्निकल इश्यू, ओके, कि शायद प्रॉपरली ओपन नहीं हो पाता है, बहुत बड़ा अम्ब्रेला है, राइट? कुछ भी हो सकता है, ओके, ठीक। सो क्लास देखे, हम आपको डिफरेंस बता रहे कि हाउ वुड बी रिकॉग्नाइज कि कौन सी चीज मीडिएशन है, कौन सी चीज मॉडरेशन। ठीक, यहां पे हमने दो टर्म्स लिखे, इज इट ओके? ठीक, वी आर टेकिंग सेकेंड एग्जाम्पल। ये एग्जाम्पल है क्यूरोसिटी का, राइट? और यहां पे हम लोग ले रहे हैं लर्निंग। रिलेशनशिप है कि नहीं दोनों में? क्यूरियोसिटी होगी तो आप उस चीज के बारे में जानेंगे। ठीक, हम यहां पे एक वेरिएबल ले रहे हैं डिस्कवरी। आपकी क्यूरियोसिटी होगी तो आपका डिस्कवरी होगा, डिस्कवरी से क्या हो जाएगी? लर्निंग। ठीक, इसका मतलब डिस्कवरी का भी इंपैक्ट पड़ सकता है। और एक और हम चीज ले रहे हैं, आपको क्यूरियोसिटी थी लेकिन डिस्ट्रैक्शन हो गया तो आप लर्निंग पे नहीं जाए, इज दैट ओके? बोलिए। ठीक, आई एम टेकिंग वन मोर एग्जाम्पल, इट इज रिलेटेड टू जिमिंग। हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, नहीं? और यहां पे हम लोग क्या ले रहे हैं? वेट लॉस, इज दैट ओके? ठीक, इधर हम कुछ वेरिएबल कंसिडर कर सकते हैं, कैलोरी इनटेक, या हम ले सकते हैं वेल बी, राइट? कैलोरी इनटेक या वेल बीइंग का भी इंपैक्ट पड़ सकता है, नहीं, किस रिलेशनशिप पे। दूसरी तरफ हम लोग ले रहे हैं यहाँ पे जेंडर, एज, जेंडर का इंपैक्ट पड़ सकता है, एज का भी इंपैक्ट पड़ सकता है, और प्रायर वेट का भी इंपैक्ट पड़ सकता है, ओके, राइट? अब आप लोग पहले रिलेशनशिप को एग्जामिन करें, क्या रिलेशनशिप है? जो डिजायर टू स्टे ड्राई है, ये किससे एक्सप्लेन हो सकता है? रेन से एक्सप्लेन हो सकता है कि नहीं हो सकता है? कि रेन हो रही है, आपका डिजायर हुआ टू स्टे ड्राई, हुआ या नहीं हुआ अलग बात है, कहने का मतलब या तो पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। और अगर आपका डिजायर टू स्टे ड्राई है तो इसका इम्पैक्ट किस पे पड़ सकता है? इस पे पड़ सकता है, राइट? इसका मतलब डिजायर टू स्टे ड्राई इज ए कॉजल कॉन्सिक्वेंस ऑफ रेन एंड ए कॉजल एंटीसीडेंट टू यूजिंग एम्ब्रेला। रिलेशनशिप है क्या? रेन का टेक्निकल इशू पे कोई इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं, टेक्निकल इशू का अम्ब्रेला पे तो पड़ सकता है, लेकिन रेन का टेक्निकल इशू पे नहीं पड़ेगा, और टेक्निकल इशू का डायरेक्ट इस पे भी नहीं पड़ेगा। सो दो इट इज इम्पैक्टिंग, लेकिन इनके बीच में कुछ एंटीसिडेंट और कॉन्सिक्वेंस वाला रिलेशनशिप इज नॉट देयर, इज दैट ओके? राइट, यहां पे आइए, क्यूरियोसिटी और डिस्कवरी में तो रिलेशन हो सकता है, मतलब क्यूरियोसिटी विल बी अ कॉजल एंटीसिडेंट ऑफ द डिस्कवरी, या क्यूरियोसिटी का कॉन्सिक्वेंस क्या हो सकता है डिस्कवरी। इन द सेम वे फॉर लर्निंग, डिस्कवरी कैन बी अ कॉजल एंटीसिडेंट ऑफ, सॉरी, हाँ, डिस्कवरी कैन बी अ कॉजल एंटीसिडेंट ऑफ लर्निंग, इज दैट ओके? क्या क्यूरियोसिटी से डिस्ट्रैक्शन बढ़ता है? ना बढ़ता ना घटता है, लेकिन इसका रिलेशनशिप किससे पड़ सकता है, राइट? सो इट इज इम्पैक्टिंग बट देयर इज नो कॉजल या एंटीसिडेंट, इस टाइप के रिलेशनशिप नहीं। आपको क्लियर हो रहा है? बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिकॉग्नाइज कि हमको मॉडल में मीडिएशन लेना है तो दूसरी चीज हो जाएगी, मॉडरेशन लेना है तो एनालिसिस क्या होगी, दूसरा होगा। लिखने में भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको लगता है
इट मे बी पॉसिबल कि आपको लग रहा हो कि मीडिएटर और मॉडरेटर एक ही चीज है, लेकिन अगर रिसर्च पेपर में मिक्स करेंगे तो ऑब्वियसली इट इज नॉट एक्सेप्टेबल, राइट। अब आप ये बताइए, क्या कैलोरी इनटेक एंड वेल बीइंग होने का इंसिडेंस एक्सरसाइज है कि नहीं हो सकता है? आदमी एक्सरसाइज करता है तो सोचता है कि हमारी कैलोरी इनटेक इफेक्ट होगी, हमारा वेल बीइंग भी क्या होगा। इसी तरह कैलोरी इनटेक एंड डिजायर फॉर द वेल बीइंग किस पे इंपैक्ट डाल सकता है? पॉजिटिव नेगेटिव दोनों डाल सकता है ना। आपने एक्सरसाइज की, बहुत कैलोरीज हुई, जैसे हम लोग जब साइकिलिंग करते थे तो बहुत भूख लगती थी, हम लोग समोसे वगैरह बहुत खाते थे, उल्टा ज्यादातर लोग मोटे हो जाते थे, राइट। तो इट इज ऑल्सो पॉसिबल, राइट। जेंडर, एज या प्रायर वेट, क्या ये एक्सरसाइज का इस पे इम्पैक्ट है? एक्सरसाइज का कोई इम्पैक्ट नहीं है, मीन्स एक्सरसाइज इज नॉट एन कॉजल एंटीसीडेंट टू जेंडर, एज, और ये अलग की चीज है। दे आर द डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक वेरिएबल्स, सो दो दे आर, जस्ट अ मोमेंट, सो दे आर इम्पैक्टिंग द रिलेशनशिप बिटवीन एक्सरसाइज एंड द वेट लॉस, बट इस टाइप की कोई एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट वाली कोई रिलेशनशिप नहीं। इज दैट ओके? अब आप एक पैटर्न देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं? जो ऊपर था वहां पे हमने टू डायरेक्टेड एरोस बनाए हैं, यहाँ पे हमने रिलेशन नहीं बनाया लेकिन हमने एक एरो उसको रख दिया। सो दिस कॉन्सेप्ट, ये जो ऊपर बनाया गया है, दिस इज मीडिएशन एंड दिस इज मॉडरेशन, ओके। हियर ऑल्सो डिस्कवरी कैन बी अ कैन बी, इसको हमको एग्जामिन करने पड़ेगा, कैन बी अ मीडिएटर, और ये क्या हो गया, राइट, इज दैट ओके? इसका मतलब जो मीडिएटर होगा वो इनपुट कंस्ट्रक्ट से भी रिलेटेड होगा और आउटपुट से होगा। मॉडरेटर कैन नेवर बी रिलेटेड टू इनपुट और आउटपुट, बट इट मे हैव सम इम्पैक्ट ऑन द रिलेशनशिप। इज दैट ओके? डिफरेंस क्लियर हो गया? बिल्कुल सिंपल में ही बता रहे, राइट। अगर मीडिएटर इज ए इफेक्ट ऑफ कॉज, इफेक्ट ऑफ इनपुट एंड कॉज ऑफ आउटपुट, तो दैट इज मीडिएटर, राइट। मॉडरेटर का कोई इनपुट या आउटपुट या कॉज या इफेक्ट का कोई रिलेशन नहीं, ठीक। एक मिनट, हम डेफिनेशन भी दिखा देते, देन आई विल बी कमिंग बैक, राइट। सो इट इज द पार्ट ऑफ एडवांस एसीएम। अब हम लोग क्या करें, एसीएम से थोड़ा आगे मूव कर गए, ठीक। व्हाई इट इज रिक्वायर्ड, क्योंकि एसीएम तो बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं, तो आपको कुछ एडिशनल भी देना पड़ेगा। और जब भी हम, फिर हम लोग ने टैन में क्यों नहीं एग्जामिन किया, हमारे पास इतने वेरिएबल्स ही नहीं थे, लेकिन एच बैक में वी हैव अ नंबर ऑफ वेरिएबल्स एंड इट हैज बीन सजेस्टेड बाय मॉडिफिकेशन इंडिसेस आल्सो, सो बोथ आर बिल्डिंग ब्लॉक्स। देखिए ये डेफिनेशन बिल्कुल साफ है, मीडिएशन शुड नहीं वर्ड यूज किया गया है, मस्ट बी ए कॉजल रिजल्ट ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जो इनपुट कह सकते हैं, एंड कॉजल एंटीसीडेंट ऑफ द डिपेंडेंट वेरिएबल, ओके। वर्ड कौन से यूज किए गए हैं, हमने कहा कि नहीं कहा कि वाई डिजायर, वाई यूजिंग अम्ब्रेला, उसका आंसर क्या होगा, डिजायर टू स्टेड, राइट। सो द वर्ड इज वाई और हाउ, साथ में हम इसको भी लेते चलते हैं, मॉडरेटर्स क्या हो गए, मस्ट नॉट बी अ कॉजल रिजल्ट ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल, आपको कहीं पर भी कॉजल इंपैक्ट नहीं लग रहा, इज दैट ओके? और किससे एक्सप्लेन किया जा रहा है, हु व्हेन व्हाट अंडर व्हाट कंडीशन, राइट। आप यहाँ पे लिख सकते हैं अंडर व्हाट कंडीशन, व्हाट आर द टेक्निकल इश्यूज, व्हाट आर द लेवल ऑफ डिस्ट्रैक्शन, व्हाट इज योर जेंडर, व्हाट इज योर एज, व्हाट इज योर प्रायर वेट, कर सकते कि नहीं, लेकिन आप ये नहीं कहेंगे कि व्हाई योर जेंडर इज, ओके, राइट। सो ये क्या एक्सप्लेन करता है, फिर से इंपॉर्टेंट वर्ड,
रीजंस फॉर द इफेक्ट, एक्सप्लेन द रिलेशनशिप. रीजन होता है इसमें, रीजन नहीं होता यहाँ पे क्या चीज आ रही है, कॉन्टेक्स्ट आ रहा है. राइट, कॉन्टेक्स्ट क्या हो सकता है, हो सकता है कि लेवल ऑफ डिस्ट्रैक्शन ज्यादा हो तो ये रिलेशनशिप का कुछ और वैल्यू आए, लेवल ऑफ डिस्ट्रैक्शन कम हो तो ये डिफरेंट वैल्यूज आए. हो सकता है आपका जेंडर मेल हो तो ये रिलेशनशिप स्ट्रॉन्गर या वीकर हो सकता है आपका जेंडर फीमेल हो तो ये रिलेशनशिप स्ट्रॉन्गर एंड वीकर हो सकती है. राइट, इट मे बी एग्जामिन. राइट, सो मॉडरेटर्स आर प्रोवाइडिंग द कॉन्टेक्स्ट एंड मीडिएशन आर द रीजंस दैट फॉर द रिलेशनशिप. ये क्लियर हो गया सबको? ठीक. सो आप जो भी अब जैसे यहां पर देखिए, जो हम लोगों ने मॉडल किया था, हम कौन सी रिलेशनशिप वो आई है हमको बता दीजिएगा. इनडायरेक्ट कौन सी रिलेशनशिप पूरी सिग्निफिकेंट आई है? EP2 OC OC2 SI. अब ये बताइए व्हाई, हमने कह दिया ये मीडिएटर है, आपने मान भी लिया, व्हाई दिस इज नॉट ए मॉडरेटर? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट कहाँ अब इस्टेब्लिश हुआ है, अभी डिराइव निकाला कि नहीं निकाला? ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट का कॉज क्या है, एम्प्लॉयज परसेप्शन, और ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट इज एन एंटीसीडेंट फॉर, राइट, वो एसआई का रीजन है कि नहीं? सो उसी इज दैट ओके. अब इसी रिलेशनशिप पे हम इसको हम करके दिखाएंगे. मान लीजिए हम ये करें कि एम्प्लॉय का जेंडर का इंपैक्ट पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है. हो सकता है रिलेशनशिप हो सकता है रिलेशनशिप ना हो. तो हम लोग इसको कॉन्टेक्स्ट में ला रहे हैं कि नहीं ला रहे हैं, किस में ला रहे हैं, जेंडर के रिस्पेक्ट में ला रहे हैं. तो ये जो जेंडर होगा ये क्या कहलाएगा? दिस जेंडर, जब हम इसको करेंगे, ये जेंडर वुड बी द मॉडरेटर. ठीक है, एक मिनट, हम आपको जस्ट ए मोमेंट. मिस्टर आदिल, नॉट एग्जैक्टली बोथ कैन हैव द सिग्निफिकेंट इंफ्लुएंस, द ओनली डिफरेंस इज द रिलेशनशिप. राइट, दैट मीडिएटर इज पार्ट ऑफ द मॉडल एंड मॉडरेटर इज अ पार्ट ऑफ द मॉडल, बट दैट इज नॉट डायरेक्टली हैविंग रिलेटेड विद द प्रीवियस एंड द पोस्ट. ओके, एक मिनट, हम आपको ये आपके लिए एक्सरसाइज भी हम तो एक ही करके दिखाएंगे बिकॉज ऑफ द टाइम. अगर आप इस वेरिएबल व्यू पे जाइए, आपको लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि यू कैन ट्राई अ नंबर ऑफ मॉडरेटर्स? आप किसको किसको ट्राई कर सकते हैं? देखिए, एक सीवन को कर सकते हैं. सीवन क्या है, मेल फीमेल है, जेंडर है. सी टू क्या है, वेदर द एम्प्लॉय इज पार्ट टाइम और फुल टाइम. तो पार्ट टाइम और फुल टाइम मीडिएटर है या मॉडरेटर होगा? मॉडरेट कॉन्टेक्स्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा है? इन द सेम वे आउटसाइड, ऑब्वियसली आउटसाइड दैट कंट्री या ओवरसीज है तो वो भी क्या करेगा, मॉडरेटर. ओके, इसी तरह ये सब भी हैं, एज एक्सपीरियंस, राइट, और बीच वाली चीजें तो हमने ले ली थी, दैट हैज बीन सजेस्टेड बाय आवर मॉडिफिकेशन इंडेक्सेस. सो यू कैन ट्राई अ नंबर ऑफ थिंग्स, इज दैट ओके? राइट, सो फॉर्मली, क्योंकि अब हम फॉर्मली देखिए, हमने दोनों के बीच में डिफरेंस ले लिया. कल हम लोग इसको शुरू, ठीक है? राइट, जस्ट ये सब चीजें, अभी नीचे वाली चीजें हम रहने देते हैं. मीडिएटिव इफेक्ट क्या होगा? थर्ड एक चीज और, जो मॉडरेटर होता है, मॉडरेटर इज नॉर्मली द डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक वेरिएबल्स, इज दैट ओके? एंड मीडिएटर क्या होता है, दैट इज अ सॉर्ट ऑफ कंस्ट्रक्ट, नॉर्मली मतलब
हमेशा कंस्ट्रक्ट विच इज नॉट दिस। सो मीडिएटिंग इफेक्ट इज द थर्ड वेरिएबल भी हो सकता है, थर्ड वेरिएबल और कंस्ट्रक्ट दैट इंटरवीन्स इन बिटवीन टू अदरवाइज रिलेटेड कॉन्सेप्ट। इट हाईलाइट द डिस्टिंक्शन बिटवीन डायरेक्ट इफेक्ट, हमने आपको एक्सप्लेन किया, वेयर देर इज अ सिंगल एरो, एंड इनडायरेक्ट इफेक्ट दैट इज अ सीक्वेंस ऑफ रिलेशनशिप विद एटलीस्ट वन इंटरवीनिंग वेरिएबल कंपाउंड पाथ मल्टीपल एरोस। ओके, आपको दिख रहा है वो वहां पे। जैसे आप कौन सा सजेशन आया था हम लोग के पास, ईपी टू एसआई, सिंगल एरो था, डायरेक्ट था। दूसरा कहाँ से आया, ईपी टू ओसी टू एसआई या ईपी टू जेएस टू ओसी टू एसआई, इस टाइप से आए थे कि नहीं आए। सो दैट इज द इनडायरेक्ट इफेक्ट। ओके, एंड देयर इज एटलीस्ट वन इंटरवीनिंग वेरिएबल। ठीक, तो कल हम लोग वी विल बी डूइंग दिस। ठीक, पहले मीडिएशन डिस्कस करेंगे, देन वी गो टू मॉडरेशन। इसी केस पे दोनों कर देंगे, राइट। एक केस हमने आपको और शेयर किया है, देखिए एक केस और है सोहाना करके, मिला आपको। देखिए इसमें डेटा सेट की सोहाना फैक्टर्स, और डेटा सेट का डिस्क्रिप्शन कहां पे है, राइट। सो दिस इज फ्रॉम वेस्टर्न रिजर्व यूनिवर्सिटी, वेदरलैंड स्कूल ऑफ मैनेजमेंट, राइट। कॉपीराइटेड है, लेकिन हम लोग विद मतलब उसको यूज करके ले रहे हैं। दीज आर द डिफरेंट वेरिएबल्स, राइट। आपको ये भी दे रखा, सबका डिस्क्रिप्शन भी दे रखा है, फैक्टर्स भी दे रखे, कौन सा फैक्टर किस में आ रहा है। इंटरेस्टिंग केस इज देयर, सो आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, राइट। इन फॉर प्रैक्टिस आप इसको भी कर सकते हैं, ठीक। हाइपोथेसिस हैज नॉट बीन मेंशन, क्यों नहीं मेंशन की गई है, कि यू कैन अटेम्प्ट अ नंबर ऑफ थिंग्स थ्रू दिस केस, ठीक। तो इट इज जस्ट फॉर द प्रैक्टिस, आप चाहें तो इसको बाद में फॉर अ डिफरेंट केस यू कैन यूज। दिस हैज ऑलरेडी बीन शेयर्ड विद यू, ओके। थैंक यू, एनी क्वेश्चन, थैंक यू, एनी क्वेश्चन। पढ़ी पढ़ ही नहीं रहे ये लोग। यस, ऑनलाइन पार्टिसिपेंट, ऑफलाइन पार्टिसिपेंट, एनी क्वेश्चन। अगेन थिंग्स लुक्स वेरी सिंपल जब इंस्ट्रक्टर पढ़ाता है, राइट। और ऑब्वियसली हमने कई लोगों को पढ़ाया, इसको प्रैक्टिस भी अच्छे से करा है, राइट। आप लोग एक बार इसको इंडिपेंडेंटली जरूर रन कर दीजिएगा, राइट। इसको रिपीट मत करिएगा, जो आपने अभी किया इसको आप रख दीजिएगा, ओपन अ न्यू डेटा सेट, एक बार इंडिपेंडेंटली रन कर लीजिएगा। और जो आपको मॉडिफिकेशन इंडिसेस से डिफरेंट सजेशंस मिल रहे हैं, इट इज नो हार्म कि आप अलग अलग ट्राई करके अलग अलग रिजल्ट्स को एक बार सोच के डिस्कस कर सकते हैं। हमने सिर्फ एक ही एंगल डिस्कस किया है, राइट। हो सकता है जो दूसरा दूसरा क्या था, एसी टू एसआई का भी एक सजेशन आ रहा था ना, डायरेक्ट रिलेशनशिप का, तो आप ट्राई कर लीजिएगा वेदर दैट इज मीनिंगफुल और नॉट। ओके, ठीक, थैंक यू।